Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. خوش آمدید. آج ہم آپ کو صبح بخیر کہہ رہے ہیں ایک زبردست شاپنگ مال میں, جہاں پر میں اور وقار آج کرنے والے ہیں میک اپ کی شاپنگ. اور لوگوں کے منہ میں کھانا دیکھ کے پانی آتا ہے, ہمارے منہ میں یہ میک اپ کی پروڈکٹس دیکھ کے پانی آ رہا ہے, اس لیے کہ ہر چیز اتنی خوبصورت ہے. آج ہم نے آپ کو بتانا کیا, آج یہ بتانا ہے کہ آپ کیسے ایک مناسب کٹ بنا سکتی ہیں جو بہت ایکسپینسو نہیں ہوگی, جس سے آپ خوبصورت لگ سکتی ہیں. اور اگر آپ ہائی اینڈ پروڈکٹس خریدنا چاہتے ہیں تو کیسے آپ نے اپنی بیوٹی کٹ میں کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے, کیسے آپ وائز شاپنگ کریں گے بہت پیسے پھینکے بغیر, وہ تھوڑی سی چیزیں جو آپ کو چاہیے اور ان سے پھر آپ میک اپ کیسے کریں. سب سے زیادہ جو مجھے لوگ سوال کرتے ہیں وہ یہ کہ ہم میک اپ خریدیں کیا, کون سی پروڈکٹ ہمارے لیے بیسٹ ہے, کون سا فاؤنڈیشن ہمارے لیے بیسٹ ہے, اور فاؤنڈیشن میں اتنی ساری کمپنیز ہیں, کون سی کمپنی ہمارے لیے بیسٹ ہے. تو آج میرے خیال یہ مستے حال ہو جائیں گے. اور ویسے بھی میرا دل چاہتا ہے کہ جب میں اس طرح کی شاپنگ پہ آؤں تو کوئی ایک خاص جادو کی پڑیا ہو جو ہم ایک بھول جھونک کے آنکھوں میں اور سب لے جائیں, ہم کسی کو نظر نہ آئے اور سب کچھ ہمارے قبضے میں آ جائے. اور وہ نا وہ ایک زمبیل ہوتی تھی نا عمرہ یار کی, جو بھرتے جاؤ بھرتے جاؤ. ویسے میک اپ آرٹسٹ کا ہوکا کبھی ختم نہیں ہوتا, ہم مجھے بھی ہوتا ہے کہ ایک وقت میں اگر کوئی چیز پسند آئے تو اس کی چار چار شیئرز لے لوں. ہاں لیکن یہ آپ کی غلط فہمی ہے, کیونکہ خواتین کا بھی یہ ہوکا ختم نہیں ہوتا. میں آپ کو ملواؤں گی اپنی تین دوستوں سے اور وہ تینوں بھی ابھی آئیں گی اور وہ تینوں بھی یہاں پہ شاپنگ کریں گی اور ہم دیکھیں گے کہ ہم بعض اوقات میک اپ شاپنگ میں کیا غلطیاں کرتے ہیں, ہم ان کو بھی پوائنٹ آؤٹ کریں گے, ہائی لائٹ کریں گے. اور پھر وائز شاپنگ میں تو میک اپ ڈن. سو لیٹس ویلکم ہماری آج کی تینوں میری پیاری پیاری سی دوستوں کو. السلام علیکم. گڈ مارننگ گرلز. گڈ مارننگ. کیا حال ہے آپ لوگوں کا؟ بالکل ٹھیک. اچھا آج پتا ہے ہونے کیا والا ہے, آج وقار حسین ہمارے ساتھ ہیں اور آپ لوگوں کے پاس یہ چوائس ہے کہ آپ جا کر اپنی مرضی کی بیوٹی پروڈکٹس جو ہیں اپنی بیوٹی کٹس وہ چوز کر سکتے ہیں. اور آپ کے تھرو ہمارے ویورس کو, گھر میں بیٹھی ہوئی بہت ساری خواتین ہیں جو ایسے مال میں آتی ہیں تو بے بعض اوقات فضول میں اتنے پیسے لگا کر ہم چلے جاتے ہیں میری طرح, کہ وہ گھر جا کے گھر جا کے اور جب واپس کرنے آتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ تو ایکسچینج بھی نہیں ہو سکتا اور ریفنڈ بھی نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ کھل چکا ہے. تو وہ پروڈکٹ پھر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ آپ اس کا کریں کیا, اور جو دل آپ کا خون کے آنسو ہوتا ہے نا اتنے پیسے ضائع. سو آج میں چاہ رہی ہوں اس سے ہم آپ کا بچت کروائیں. سو آپ لوگوں نے جانا ہے اپنی مرضی کی پروڈکٹس جو آپ کو لگتا ہے آپ کے پورے میک اپ کی, ہم وقار آپ کو بتائیں گے اس میں کیا چیز مسنگ ہے, کیا چیز زیادہ لے لی ہے, کیا چیز صحیح نہیں لی ہے, کیا چیز نہیں لینی چاہیے تھی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. کچھ اور آپ بتانا چاہیں؟ میں کہوں گا کہ آپ لوگ نے اپنی کٹ ایسی بنانی ہے جس کے اندر بیسک تمام چیزیں ہونی چاہیے. مطلب دیکھیے لپسٹک تو ایسے کلرز ہوتے ہیں کہ اگر آپ نے لپسٹک کے بہت سارے کلر بھی لیں تو وہ کم ہے, لیکن آپ نے عقل مندی سے ایسے کلرز اٹھانے جن سے کلر مکس کر کے بھی آپ کلرز بنا سکیں. تو آپ اپنی لیے اچھی سی کٹ بنائیے, پھر اس کے بعد میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ لوگ کی اسکن پہ کیا سوٹ کرتا ہے. ٹائم سٹارٹس ناؤ. بہت ٹائم نہیں ہے, گھنٹے نہیں لگانے ہیں, مارننگ شو کا ہی ٹائم ہے صرف ہمارے پاس. ٹھیک ہے. سو آپ لوگ جائیں گے اپنی مرضی کے پروڈکٹس جو ہیں وہ سلیکٹ کریں گے اور وہ لے کر یہاں پر آئیں گے. سو دیکھتے ہیں کیا سلیکٹ کرتی ہیں. اور اس کے بعد میں اور وقار مل کر ایک لو اینڈ ایک ہلکے بجٹ کی مناسب بجٹ کی میک اپ کٹ کی تیاری آپ کو بتائیں گے, وہ آپ نے کیسے بنانی ہے. اور ایک بہت ایکسپینسو سی جو میں ہر روز پھر اپنے میک اپ کے لیے مارننگ شو میں یوز کیا کروں گی اور آپ اس کا رزلٹ دیکھا کریں گے. جب ہم یہاں سے جائیں گے تو یہ ہم سب لوگ جو شاپنگ کریں گے آپ ہم سب کے میک اپ بھی کریں گے. آپ کو پورا استعمال بتاؤں گا کہ آپ نے یہ کون سی پروڈکٹ کیسے یوز کرنی ہے. ہمارے پاس آ گئی ہے اور مارو کی باسکٹ تیار ہے. میں بہت بے چین ہوں دیکھنے کے لیے کیا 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 سلیکٹ کر کے لیں گے.
ایک اور میک اپ کٹ جو ہے وہ آ گئی ہے, لیکن ہم دیکھیں گے بعد میں کیونکہ ہمیں اپنی تیسری میک اپ کٹ کا انتظار ہے. سو لیٹس سی کہ ٹائم تو سب کو برابر دیا تھا, وہ بھی جلدی سے پہنچ جائیں, تو ہم دیکھتے ہیں کہ سب نے کیا شاپنگ کی اور شاپنگ میں کیا غلطی ہیں, اور یہ غلطیاں آپ نے نہیں کرنی ہیں. ہماری تینوں باسکٹس ہو گئی ہیں مکمل, اور میرا خیال ہے کہ اب ان باسکٹس کو ہم دیکھنا شروع کریں جج, اور اب ایک جتنا بجٹ تھا ان کا, ایک جتنا ٹائم آپ لوگوں کو دیا گیا, اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ میں سے کون اپنے بجٹ میں سب سے زیادہ جسے کہتے ہیں وائز شاپنگ جو ہے وہ کر کے آیا. سو لیٹس اسٹارٹ چیکنگ. سب سے پہلے معروف کی باسکٹ. معروف, آپ نے کوئی اسپنج اور پف لیا ہے یعنی فاؤنڈیشن کے لیے؟ ہاں بالکل. لپ کلر اچھا ہے, ریڈ لپ کلر ہے, ویری نائس. اچھا مانو آپ نے جو ہے شمر ہے, ہاں شمر ہے یہ, لیکن شمر نہیں, اٹس اے پاؤڈر فارم. آئی تھنک یو ہیو اے ویری گڈ اسکن, ویری کلیئر اسکن, تو گو فار دا لکوڈ شائنر, وہ زیادہ اچھا رہے گا آپ کو. اس کو بھی ہم چینج کریں گے, ٹھیک ہے نا. اور دس از دا آئی برو کٹ, اینڈ آئی برو کٹ از نائس, پرفیکٹ. یہ آئی برو کٹ دیکھ لیجیے, دو دو ریڈ لے لیے, ایک میرونی شیڈ ہے اور ایک ریڈ ہے, تو آپ نے ایک نیوڈ بھی, نہیں ہم اس کو چینج کرائیں گے, ٹھیک ہے. آئی شیڈو بہت اچھے ہیں یہ, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس کے اندر جو آپ کی اسکن کو سوٹ کرتا کلر ہے وہ صرف براؤن ہے جو زیادہ اچھا لگے گا, اینڈ اورنج اینڈ رس. ادر وائز باقی جو کلرز ہیں, یا گرے آپ سوٹ کرے گا, ادر وائز جو باقی کلرز ہیں وہ پیلٹ کے اندر آپ کے ایسے ہیں جو آپ کے لیے یوز نہیں کرتے, کیونکہ اتنے اتنے کھٹے کلر جو ہیں وہ نارملی نہیں رکھتے, تو ہم تھوڑا سا اس کو چینج کر کے براؤن اور بیج کے اندر آپ کے لیے, موقع ملا تھا سب لوگ اوور. جو بجٹ سے باہر چیزیں ہوں گی نا, ہم آؤٹ کر دیں گے, کیونکہ ایک جتنا بجٹ سب کا, ایک جتنا ٹائم, سب نے اسی میں شاپنگ کرنی, ٹھیک ہے جی. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ تو بجٹ سے ہوگی باہر, تو ہم اس کو پہلے نکال دیتے ہیں کہ بجٹ سے باہر ہوگی, صحیح ہے. انہوں نے پیلٹ اچھا لیا ہے, اٹس ویری نائس پیلٹ, یہ بہت مزیدار پیلٹ ہے, اس کو ہم یوز کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ویری نائس گلاس, یہ بہت اچھا گلاس ہے, اینڈ کولڈ پینسل از ویری نائس, مسکارا از گڈ, ہاں یہ بہت اچھا لگ رہا ہے کلر, ویری نائس. اچھا یہ اتنی مہنگی, انہوں نے کہا کہ میں سارا بجٹ ایک ہی میں نکال دوں گا. یہ سب سے جو ہے وہ بھری ہوئی باسکٹ ہے ویسے. اچھا یہ بہت اچھے دیے انہوں نے کنٹرول کے لیے, بٹ لیکن آپ کی ریڈی اسکن, انہوں نے اپنی اسکن ٹائپ کے حساب سے بہت اچھا کنٹرول اٹھایا ہے, جس کے اندر کنٹرول بھی ہے اور یہ بھی, یہ ہم رکھیں گے, مگر یہ بجٹ سے بہت باہر جائے گی, تو ہم چینج کر کے کچھ دوسرا لے لیتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا انہوں نے بھی تقریباً سیم ہی وہ کٹ اٹھائی ہے اس طرح کے شیڈ کی, بٹ لیکن آپ لوگوں کے لیے اتنے سارے شیڈ میں سے جو بیسک شیڈز ہیں نا, زیادہ سے زیادہ آپ یہ شیڈ اور یہ سے یوز کریں گی. پرپل آپ مجھے نہیں لگتا کبھی لگائیں گی, اور یہ اتنے بیگ کلرز ہیں, تو آئی تھنک یہ چینج کریں گے, ٹھیک ہے. ویری نائس کلر, لپ سٹک چوائس بہت اچھی ہے, لیکن دیکھیے انہوں نے بجٹ سے بہت باہر چیزیں لے لی ہیں, ہمیں ایک آدھ تو واپس کرنی پڑے گی. ویری نائس کلر, ویری نائس کلر, گلیٹر بھی لیے ہیں بہت اچھے. دیکھیں یہ والی پینسل میں آپ سے کہا تھا کہ وائٹ کی جگہ جو ہم یہ پینسل لگا سکتے ہیں, آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس کی ضرورت ہے ہمارے پاس, اپروو نہیں ہے. اوکے وائٹ اور بیج پینسل, یہ سب ڈبل ڈبل لیا انہوں نے نا, انہوں نے کہا کچھ ایک ہٹے گا تو میں دوسرا لے لوں گی, سمجھا شاید ہسبینڈ کے ساتھ ہی میں گئی ہوں نا, کہ ایک اس نے کہا چیز لے لو تو میں کہوں گی دو اور لے لوں گا, پھر موڈ بنا کے دو ڈیڑھ تو مل ہی جائے گی. نہیں جی نہیں, اپروو ہوگا, سب بجٹ سے جو باہر ہے وہ باہر جائے گا. انہوں نے ہمارا شو بہت غور سے دیکھا ہے, ویری گڈ. سو یہ بہت اچھی براؤ شیپر, گڈ, بہت اچھی ہے, لیکن لپسٹکس ہم کچھ کم کریں گے کیونکہ یہ بجٹ سے باہر جائے گا. سو یہ ہو گئی وہ چیزیں جو نہیں ہیں اور اپروو نہیں ہیں, سو یہ ہم رکھ دیں گے اس باسکٹ میں, خود ڈالو جلدی سے. اور اب سب سے پہلے میں آپ کو بھیجوں گی, آپ جاؤ گی وقار کے ساتھ, اور ہم میں بھی جاؤں گی ساتھ ڈیفینیٹلی, اور ہم دیکھیں گے کہ جو چیزیں آپ کی اپروو نہیں ہیں اپنی باسکٹ دکھا دوں گی.
बास्केट में उठा लो, ठीक है। जो चीजें अप्रूव नहीं है वो हम वापस कर, वो वापस करके हम उसको नई चीजें, नई चीजें, लेकिन बजट में रहना है। इनकी हम बास्केट जो ये वाली है हम बॉर्डर कर लेते हैं और हम इसके अंदर ये डाल देते हैं जो हमें अप्रूव है हमारे पास, ताकि हम देख सकें क्या चीज़ें हमें चाहिए, तो हमारे साथ में। आई मेकअप बल्कि हम बिल्कुल बिल्कुल बल्कि हम ये वाला देते हैं, इट्स वेरी नाइस, ये वाला आई मेकअप रिमूवर। कौन से वाले वाइप्स? हम मेकअप वाइप्स ले रहे हैं, ये बहुत जरूरी है, स्किन अच्छी होगी तो मेकअप ऑलरेडी अच्छा हो जाएगा। तो हम 20 नंबर पाउडर जो है वो यहाँ से ले रहे हैं और उसके साथ जो इन्होंने बेस लिया है एग्जैक्टली उसके साथ मैचिंग। ठीक है, सो ये कोई खास नंबर है किट का जो हम मांग रहे हैं? 02 02। हमारे पास आई शेडो भी हो गया है एंड लिप कलर्स भी हमारे पास एक मौजूद है और न्यूड में भी है हमारे पास, न्यूड हमने हटा दिया था, मस्कारा भी है हमारे पास। अब हम ब्लश देखेंगे अच्छा से, ठीक है, ब्लश चाहिए हमें एंड ब्लश हम देखेंगे थोड़ा सा ऑरेंज के अंदर, ब्लश हम ऑरेंज में देखेंगे, आई थिंक हमें इसमें कुछ ऑरेंज अच्छा नहीं नजर आ रहा, हम चेक करते हैं आगे ऑरेंज में। मुझे लग रहा है वहां पे मुझे एक ऑरेंज नजर आ रहा है। हां, दिस इज गुड ऑरेंज, या दिस इज नाइस ऑरेंज। अच्छा, इनको आपने दो किट्स क्यों लेके दिए भाई? देखिए, इसलिए देख रही है कि इसमें बहुत बेसिक कलर्स हैं ताकि ये इनके बैग में रहे और बेसिक कलर्स, मगर बजट से आउट हो जाएगा ना, तो हमें देखिए उनके लिए जो हमने किट्स लिए हैं उनके पास जो किट्स हैं वो ऑलरेडी बड़ी किट्स हैं, तो इसलिए हमने कहा उनकी छोटी ले लें तो दो ले लेते हैं। डन, ठीक है, तो ये बास्केट कंप्लीट। बिल्कुल, इनके लिए हमें लेना पड़ेगा एक ब्राउन पेंसिल, आईब्रो की किट आपके पास है, मस्कारा हो गया, आई शेडो हो गया और लिप कलर भी हो गया, लिप कलर हम एक न्यूड भी देख सकते हैं इनके लिए अच्छा सा, आई थिंक दिस इज अ वेरी नाइस कलर फॉर हर। ये कौन सा कलर है? ऑलमोस्ट ठीक है, ये कलर इसी में ले लें, आई थिंक अब सिर्फ हमारे पास काजल पेंसिल एक आप हमें और दे दीजिए ब्राउन में, डू यू हैव अ ब्राउन पेंसिल? यस, ये ब्राउन पेंसिल हमारे पास आ गई एंड नाउ शी इज कंप्लीट, शी इज डन, या शी इज डन एंड डू यू हैव अ चीक शाइनर? हाँ, ये अच्छा है कि इसमें हमें कंटूर भी मिल जाएगा इनका और इनके पास शाइनर भी हो जाएगा, ठीक है, तो आई थिंक शी इज कंप्लीट। अच्छा, आ जाइए वकार, यू आर वेरी जेनरस, आपने तो मतलब जहाँ पे 20,000 लगने थे आपने वहाँ पे 25,000 लगा दिए और उनकी किट तो मुकम्मल हो गई है, मुकम्मल हो गई, अभी कंप्लीट नहीं हुई, इसमें छोटी सी ब्रश किट होना बहुत जरूरी है, ठीक है, आई थिंक हमें हमें लशेस पे मिल जाएगी एक छोटी ब्रश किट, ठीक है, तो हम वहाँ देंगे, हम ब्रश किट भी अभी लेंगे, वेरी गुड, आज वकार जो है ना वो सही हमारा इधर से जाएंगे, इधर से वकार हमारा सही वाला जो कबाड़ा है ना वो करवाएंगे। ब्रश किट कैसी होनी चाहिए, उसमें ब्रश किट जो है वो जितने ब्रशेस हो वो तो कम होते हैं लेकिन एक बेसिक ब्रश किट होनी चाहिए जिसके अंदर ब्रशेस भी हो, जी ये स्मॉल ब्रश, अच्छा ये सबके पास होना चाहिए एटलीस्ट, ठीक है, इसके अंदर देखिए ना इसमें आपके पास एक ब्लशन का ब्रश है, एक एप्लीकेटर है, इसमें एक ब्लेंडिंग ब्रश है, इसमें लिप ब्रश भी है, इसमें लाइनर भी है और इसमें आईब्रो का भी है, आई थिंक इज इनफ फॉर अ स्मॉल मेकअप जो खुद कर सके। ओके डन, और है भी बड़ी हैंडी, बड़ी कंफर्टेबल सी, आई थिंक नाउ शी इज कंप्लीट, नाउ शी इज डन फाइनली, वैसे तो कभी भी डन नहीं हो सकता लेकिन अभी के लिए डन, और हमने अपनी बास्केट जो है वो कंप्लीट कर ली है और तेजी से हम आ रहे हैं यहाँ पे ताकि हम देख सके कि जो हमने बास्केट बनाई है। चलें वकार दिखाइए, अब हमने जो बास्केट कंप्लीट की है उसमें हमारे पास क्या क्या चीजें आ गई? उसमें हमारे पास देखें ब्रश किट है, ठीक है, एक हमारे पास कॉन्टोर है विद द हाइलाइटर, ये हमें बड़ा अच्छा मिल गया कि हैंडी है, इसमें हमें वो भी मिल गया, कॉन्टोर भी मिल गया और हमें इसमें शिमर भी मिल गया, ठीक है, ये हमने दो किट ली है, ये आई शेड्स ले लिए हमने, ठीक है, हमारे पास आई मेकअप रिमूवर है, हमारे पास ये वाइप्स हैं, वाइप्स हैं, फाउंडेशन है, पाउडर है, और ये पाउडर है उसी के साथ का, और हमें बड़ा अच्छा ब्लश मिल गया था, ये ब्लश है हमारे पास, ठीक है, एंड ये आईब्रो किट है इनकी, एक ये रेड कलर है, पिंक कलर है, ये रेड इन्होंने चूज किया था पहले, और ये मस्कारा एंड पेंसिल, आई थिंक दिस इज द बेसिक मेकअप जो सबके पास होना चाहिए, ये होना चाहिए। सो मारुख की बास्केट तो हो गई कम्प्लीट, अब बारी आई निमरा की,
सो निम्रा की बास्केट जो है उसको अब हम करेंगे कम्प्लीट. निम्रा की ओके चीजें जो है क्या वो बास्केट में मौजूद है? ये ओके है ना आपके? ये ओके है. जो ओके है वो हम इस बास्केट में डाल लेंगे और देखेंगे जो बाकी चीजें मिसिंग है वो कैसे पूरी होती है. आओ निम्रा उठाओ अपनी बास्केट, अब तुम्हारी शॉपिंग का टाइम है. हम DMGM की फाउंडेशन ले सकते हैं. अच्छा इनके लिए हम लेते हैं, इनके लिए हम ये मेकअप रिमूवर लेते हैं क्योंकि इनकी स्किन थोड़ी सेंसिटिव है, तो हमारे लिए ये जिसके अंदर ऑयल हो वो ज़्यादा ज़रूरी होगा. ठीक है, तो हम वो ये लेते हैं इनके लिए. ठीक है, ब्राइटर फाउंडेशन की सिलेक्शन. Exactly. नहीं तो ये यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे जी, हम ये टेस्ट करके देखते हैं. मगर इसका फेस तो यानी मगर हम हमेशा जो फाउंडेशन चेक करते हैं वो आपकी, क्योंकि देखिए अगर आप हाथ स्किन टोन इससे डार्कर होता है तो हम इसको लाइटर के तौर पे लेते हैं. अगर हमारे पास ये लाइट में ब्लेंड हो गया तो इसका मतलब है कि स्किन पे भी अच्छी स्प्रे. तो हाथ के इस वाले एज पे रग लगा कर जी, तो हम उसको ब्लेंड करेंगे. आप देखें कितने इवनली ब्लेंड हो गया. तो क्या ये वाली हम इसके लिए सिलेक्ट करें? हाँ ये. ओके सो हमने इनके लिए सिलेक्ट की है DMGM की बेस. डन. और पाउडर इसी का हम पाउडर लेंगे, सेम कलर का ब्राइट पाउडर लेंगे हम. अच्छा हम पाउडर थोड़ा सा इनके लिए बेज में ब्राइट लेंगे, तो हमें ये नंबर आप दे दीजिए प्लीज. ये कैसे तय होगा कि पाउडर ऊपर कौन सा होना चाहिए? देखिए अगर हम हमें थोड़ा नेचुरल टोन देना है, देखिए मैं आपको इसको दोनों चीजें बताता हूँ. अगर हम देते हैं बहुत ब्राइट तो ये चीज बहुत ब्राइट हो जाएगी, तो ये पैच पड़ने के चांसेस है. ठीक है, लेकिन अगर हम बेज में लेते हैं तो बेज में आप देखिए कि वो ब्लेंड होके सॉफ्ट हो. ठीक है, दैट्स व्हाई हम थोड़ा सा बेज में व्हाइट ले रहे हैं. बेज व्हाइट. ठीक है, तो हमने कौन सा शेड लिया? 05. और ये बड़ी रीजनेबली प्राइस है. हमने दोनों बास्केट आपको दिखा दें, हमने हेवी भी दिखा रहे हैं साथ में ये भी दिखा रहे हैं, और ऐसा नहीं कि सब कुछ सस्ता दिला रहे हैं, कुछ चीजें इसमें अच्छी भी जाएंगी जो इनकी स्किन के लिए जरूरी होंगी. ठीक है, अब क्या लेने जा रहे हैं? अब हम लेने जा रहे हैं इनके लिए एक ब्लश जो हमने वहाँ देखा था, इन पे भी वही सूट करेगा. तो आई थिंक ये हम एक ऑरेंज और ले लेते हैं, ऑरेंज वाला. जो अंडर आई लगते हैं तो ये बहुत अच्छे होते हैं. आपके पास इसका टेस्टर है? हमने कौन सा वाला शेड दिया? 25. अगर हम सिर्फ यही लगा के ब्लेंड करते हैं ओके. इसके अंदर ब्लेंड होने की और हाईलाइट होने की पावर बहुत ज्यादा होती है, तो इसलिए इसको आप देखें कि अगर सिर्फ हमने यही लगाया तो इनका डार्क सर्कल कितना इजीली. सो हमने ये एक इनके लिए सिलेक्ट कर लिया. ओके ग्रेट, सो इनकी जो किट है वो भी कंप्लीट हो गई. सो हमारी दूसरी किट जो है वो भी हो चुकी है तैयार, और जो चीजें अभी हम शॉपिंग करके आए हैं उसमें हमने एक ये फाउंडेशन ली है. फाउंडेशन ली है जो बड़ी रीजनेबली प्राइस है. सो हमने एक फाउंडेशन का पाउडर लिया है, उसी तरह का पाउडर लिया है, आई मेकअप रिमूवर लिया है. ठीक है, मस्कारा इनका ऑलरेडी इनके पास था. ठीक है, काजल पेंसिल भी इनके पास थी. ठीक है, हमने एक लाइनर पेंसिल ली है, ग्लॉस लिया है, आईब्रो पेंसिल ली है. ठीक है, आईशैडो इन्होंने बहुत अच्छे पे किए थे. ठीक है, पफ इनके पास मौजूद है. और ब्लश हमने इनके लिए बड़ा अच्छा दिया है, लिपस्टिक, हाइलाइटर. ठीक है, एक और लिपस्टिक. अच्छा दो चीजें ऐसी हैं जो कि क्लींजर और मेकअप वाइप्स और ब्रशेस किट, ये तो हम तीनों के इसमें डालेंगे, तो इनके लिए भी हम मंगा लेते हैं कि मेकअप वाइप्स और ब्रशेस किट इनके लिए आ जाएगी यहाँ पर. डन, ये वो चीजें हैं जो कि नहीं चाहिए हैं हमें. ओके, अब तीसरी बास्केट. ये हम कौन सा ले रहे हैं? हाँ, ये मूस फाउंडेशन की ब्राइटर साइड हम देखेंगे. नो, देखिए एक तो ये बहुत लाइट कवरेज है और ये बहुत सॉफ्ट है. मूस फॉर्म जो होती है दो चीज़ों के लिए होती है. मूस फॉर्म या तो बहुत एजेड स्किन हो जिसमें रिंकल पड़ने के चांसेस हो तब हम मूस लगाते हैं, या बहुत प्यारी स्किन हो तो आपकी बहुत प्यारी स्किन है. ठीक है, फाउंडेशन हो गई, पाउडर हो गया, ब्लश हो गया और बाकी पेंसिल, इन्होंने तो काफ़ी चीज़ें ले ली थी, सिर्फ हमें इनके लिए काजल पेंसिल लेनी है. ठीक है,
ठीक है। सो ये सो फार हमारा फेवरेट स्टॉल है ना, हम जहाँ भी जाए हम यहाँ जरूर आते हैं। ब्राउन पेंसिल, ये आईब्रो पेंसिल। ओके, ये आईब्रो। ठीक है, ठीक है। दो ब्राउन पेंसिल्स? नहीं, इट्स अ ब्राउन एंड ब्लैक। ओके, ये ब्लैक है, वो ब्राउन तो आईब्रो के लिए है। ठीक है, डन। शॉपिंग कंप्लीट, थैंक गॉड। जी हमारी तीसरी किट भी कंप्लीट है, बिल्कुल कंप्लीट हो गई है। तकरीबन नहीं, मुकम्मल हो गई है। लेकिन इसमें से ब्रश किट और मेकअप रिमूवर और मेकअप पैड्स आने वो स्टैंडर्ड है, यानी आपने ले नहीं लेना है। ठीक है, लेकिन इनके लिए हमने लिया मूस। मूस तो हमने जनाब ये मूस सिलेक्ट किया। अच्छा, एक चीज रह गई थी जो इन तीनों को चाहिए थी, तो वो मैंने इनको ऑर्डर कर दी है। प्राइमर तीनों के पास जरूर आना चाहिए। ठीक, डन। सो ये मूस ले लिया, ये हो गया, ब्लश हो गया। नहीं, इसके ऊपर हमने पाउडर भी तो लिया था। ये पाउडर हो गया इनका, इनका लाइनर, जेल लाइनर उन्होंने पहले सेलेक्ट किया था, बहुत अच्छा जेल लाइनर लिया हुआ है, बहुत अच्छे सेलेक्ट किए थे। ठीक है, ये ब्रशेज, ब्लशेज आ गए। ठीक है, मस्कारा आ गया। उसके बाद इनकी पेंसिल्स आ गई, आईब्रो पेंसिल्स भी आ गई, व्हाइट पेंसिल भी आ गई, ब्राउन भी आ गई और ब्लैक भी आ गई। क्या बात है। और ये लिप कलर्स आ गए इनके, इन्होंने तो बहुत महंगी शॉपिंग की थी। लिप कलर्स की तभी देखिए इनको हमने कम चीजें दिलाई हैं। हां ठीक और है। और ये और लिपस्टिक हो गई, ग्लॉस भी आ गया इनके पास और इनका मेकअप पैलेट। इतनी सारी लिपस्टिक्स के साथ क्या इन्हें ग्लॉस चाहिए होगा? हां देखिए, मैंने इसलिए लिया कि ये लिपस्टिक्स की जितने इन्होंने न्यूड कलर्स दिए उनके ऊपर ग्लॉस बहुत अच्छा लगेगा। बिल्कुल सही। सो ये चीजें हैं जी, ये इनका हो गया बेस का, ये इनकी आई मेकअप की चीजें, ये इनके लिप्स की चीजें। इसके साथ ब्रश किट जो है वो सबके साथ स्टैंडर्ड जो के है। सो सबसे आइडली कितने की ये किट, हम एक किट को जरा करवा लें कि कितने में बनी है हमारी किट जो है वो अप्रॉक्स जो लगता है कमोबेश किसी की कम किसी की ज्यादा बनेगी, लेकिन 25,000 के अंदर अंदर ही बनेगी। ठीक है, लेकिन हम इसको आप फिर भी बिल करवाते हैं एक बास्केट का और लेकर चलते हैं इसको बिलिंग काउंटर पे, ताकि हमें पता चले कि इसकी प्राइस क्या है। लेकिन उससे पहले एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब हम आएंगे तो मैं आपको फिर बताने वाली हूँ मैं और वकार एक हाई एंड प्रोडक्ट्स की, अच्छे ब्रांड अच्छी क्वालिटी की चीज़ें डिटेल के साथ यहाँ पे शॉपिंग की। अगर आपने पैसा खर्चना है तो फिर आपको क्या क्या चीज़ें और किन किन चीज़ों पर खर्चना चाहिए और कहाँ गैर ज़रूरी तौर पर फेंकने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले हम आपके लिए फाउंडेशन, आपके लिए प्राइमर लेते हैं। सबसे प्राइमर, ठीक है। तो हम प्राइमर के लिए आते हैं बेनिफिट, वहाँ पर बेनिफिट्स के पास। ठीक है, सो हम कौन सा आपके लिए लेते हैं? ये बेनिफिट का प्राइमर। ठीक है, आई थिंक व्हाई दिस या समबडी कैन। तो ये वाला प्राइमर क्यों लेंगे? ये प्राइमर आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा है, इट्स वेरी नाइस। और मेरी स्किन का मतलब क्या हुआ? एक तो जैसे आपकी थोड़ी सी डिहाइड्रेटेड स्किन भी हो जाती है कभी, अगर आपकी ऑयली स्किन भी ज़्यादा है, ये पोर प्राइमर होता है। ये आपकी स्किन की जितनी भी पोर्स हैं मेकअप से पहले ये सारे पोर्स बंद कर देगा, ताकि आपके जो मेकअप है वो पेनिट्रेट नहीं हो पाएगा और मेकअप की क्वांटिटी भी आपके चेहरे पर कम लगेगी। ठीक है, सो ये जो है ये प्राइमर हमने ले लिया। बिल्कुल। ओके, और क्या लिया? ठीक है, इसके बाद हम आते हैं, आइए अब हम आते हैं आपके फाउंडेशन की तरफ। और हम आपके लिए सबसे पहले लेते हैं मेकअप फॉरएवर का 120 नंबर, निकाल दीजिएगा प्लीज। 120 नंबर, 120। अच्छा, इसको चेक भी करेंगे हम। जी 120, इसमें इनके पास 120 नंबर नहीं है। 120 नंबर नहीं है, नहीं है। अच्छा अच्छा, हम आपके लिए एक मेकअप फिक्सर लेते हैं। ये क्या करेगा? ये मेकअप इट्स अ मिस्ट, और मिस्ट भी है ये और फिक्सर भी है। ये आपके स्किन को मॉइस्चराइज भी रखेगा और साथ में आपके मेकअप को भी स्ट्रॉन्ग रखेगा, आपके मेकअप को भी क्लीन देगा, क्योंकि आप लाइट्स के सामने होती हैं, कैमरा के सामने होती हैं, बहुत सारी लाइट्स चेहरे पे पड़ रही होती हैं, ये इसको मेल्ट नहीं होने देगा। ठीक है, ठीक है, ठीक उसके है? बाद हम लेते हैं आपके लिए मेकअप का अच्छा मस्कारा। ओके, ये मस्कारा सबसे अच्छा है क्या इनका? वेरी नाइस मस्कारा। ओके, अब हम एक काउंटर पे चलते हैं ताकि वहां से आपकी चीजें उठा सकें। अच्छा, अगर आपने कवर करने हो डार्क सर्कल्स, वो उसके लिए मैं आपको वहां से नार्स पसंद दिलाऊंगा। ओके, ठीक है, आप आगे उस तरफ हम चलते हैं। और हम क्या लेने वाले हैं आपके लिए? ब्यूटी ब्लेंडर। ठीक है, सबसे मेजर पार्ट। ठीक है, एक ब्यूटी ब्लेंडर ले लिया, ब्यूटी ब्लेंडर हमने लिया। उसके बाद हम आपके लिए लेंगे कोई आई शेड किट, ढूंढ रहे हैं क्या? जी, मैं आपके लिए एक आई शेडो किट मैंने देखी थी यहाँ पर, ये हम आपके लिए लेते हैं। देखिए, इसके अंदर मैट आई शेडोज भी हैं और इसमें शिमर आई शेडोज भी हैं, जो कि आप नॉर्मल यूज पे भी कर सकती हैं और पार्टी वेयर पे भी कर सकती हैं। ठीक है, हम ये आपके लिए लेते हैं, ये एक निकाल दें। अच्छा, ये एक हमने आई शेड किट बहुत एक्सपेंसिव वाली चाली है, और क्या यही वाली ही है या बाकी भी तो इतने सारे लगे हुए हैं ना? हाँ, लेकिन मुझे लगता है कि इनमें जो कलर्स हैं वो ज़्यादा आपके लिए बेहतर हैं।
और आपके लिए एक ग्लॉस हम लेते हैं क्योंकि ये बड़े ग्लॉसेस हैं हम रेड के अंदर क्योंकि देखें आप ज़्यादा रेड आप ज़्यादा वेयर करती हैं रेड शॉकिंग पिंक वगैरह तो इसका ये पैलेट बहुत अच्छा है जिसके अंदर आपको रेड्स के तमाम शेड्स मिल जाएंगे और ये क्या है ये लिक्विड लिपस्टिक्स हैं इसमें आपको रेड और पिंक्स के चारों शेड्स मिलेंगे सो ये वाले जो है ये हम एक ये पिक कर रहे हैं और एक ये पिक कर रहे हैं इनके लिए अच्छा उसके अलावा हमें आपके लिए स्किन शाइन चाहिए होगा जो कि हम शिमर लेना चाहेंगे वो हम वहाँ चलते हैं आइए अब नार्स देख रहे थे नार्स की कुछ प्रोडक्ट्स यहाँ पर भी हैं हाँ मैं देखिए मुझे नार्स मुझे वहाँ नजर आया था जो मुझे आपके लिए लेना है वो वहाँ पर है क्या हमें क्या ब्राउन शेड कोई पिक करना है नहीं हमें ब्राउन शेड नहीं पिक करना कोई भी बिल्कुल सही है ठीक है ये शाइनर निकालिएगा प्लीज और ये शाइनर क्या करेगा ये शाइनर जो है वो आपकी स्किन को जो आपके हाइलाइटेड एरिया है उनको बहुत इसका कलर बहुत अच्छा है ये आपकी हर फाउंडेशन के अंदर ब्लेंड हो जाता है ठीक है सो 002 जी okay. उसके बाद हम बेनिफिट का बीम लेंगे जो आपकी स्किन के अंदर ग्लॉस डालेगा ऐड करेगा वो क्या चीज है आइए मैं आपको बता दूं ये हम फाउंडेशन के अंदर मिला के लगाएंगे तो आपकी फाउंडेशन जो है ना वो एक तो ड्राई नहीं लगेगी और क्रैक भी नहीं करती सो ये सेफोरा का हमने एक क्या नाम है इस प्रोडक्ट का दिस इज कॉल्ड ये इल्यूमिनेटर है इल्यूमिनेटर ठीक है सो ये इल्यूमिनेटर है जो कि हमने यहाँ से पिक किया और बेस के साथ लिक्विड बेस के साथ इसको मिक्स करके लगाएंगे ओके जी व्हाट एल्स आइए अच्छा ये आपके लिए मैंने सिट्रिक कंट्रोलिंग पैलेट लेकिन ये थोड़ा डार्क है आपके लिए हम कुछ और आगे देख के चॉइस करेंगे ठीक है हाइलाइटर कौन सा है जो कि आप समझते हैं कि पिक इसका ब्राइट हाइलाइटर ये हमें प्लीज निकाल दीजिएगा स्पेशली जो आपको शो पे मैंने दिखाया था वो आप यूज कर सकती हैं आपको दिखाते हैं मैंने मेरे पास एक क्रीमी शेड से ये आपके लिए ये बहुत अच्छे लगेंगे शेड इसके साथ उनकी ब्लैक पेंसिल भी है ठीक है दिस इज वेरी नाइस फॉर यू सो हमें ये आप डेली बेसिस के लिए भी आप यूज कर सकती हैं ठीक है और आई थिंक ये हम इतने पैसे नहीं खर्चने हैं इतने कुछ ज्यादा ही हो गए हैं कि थोड़े से हाथ हल्का भी रखना है ये वाला ब्राउन में आपके लिए बन रहा था कि जिसमें शाइनर भी है लेकिन शाइनर क्योंकि हम ले चुके हैं तो हम खाली ब्राउन शेड लेंगे ओके डन हाउ अबाउट दैट ब्राउन शेड फॉर कंटूरिंग मुझे पड़ा हुआ है दिस इन दैट वन दिस वन इट्स टू डार्क फॉर यू अच्छा वेरी डार्क यस वेरी डार्क ठीक है बिकॉज बहुत ज़्यादा डार्क कंटूरिंग क्योंकि जब आप थोड़ी सी फेयर फाउंडेशन लगाएंगे और उसके ऊपर डार्क लगाएंगे तो ये पैच लगेगा ब्लेंड नहीं हो पाएगा ओके आइए सो हमने ली है जी इस पे हम ब्राउन का ये वाला लिया है पेलमेट आई शेड्स के लिए और ये हाइलाइटर लिया है हमने जी मैक में हम ये ले सकते हैं ये प्लीज क्या ले रहे हैं अब हम इस पे ब्राउन कलर हमें मिल गया ब्राउन कलर जी ओके और ये ब्राउन कलर किस चीज के लिए फॉर द कंटूरिंग फॉर कंटूरिंग देखिए ये शिमरी भी है तो शिमरी से कंटूर हो जाएगा हां शिमरी भी है और बहुत सॉफ्ट भी रहेगा देखिए आप थोड़ा सा जो फैशन में आया है वो ड्राई मेकअप नहीं है थोड़ा सा शाइन जितना ग्लॉसी होगा उतना प्यार पहले एक जमाना था जब होता था बिल्कुल मैट मेकअप हो बिल्कुल मैट मेकअप अब इसके अंदर जब तक थोड़ा सा ग्लॉस ऐड करेंगे और ऑलरेडी हम इसमें चीजें ऐड कर ही रहे होंगे तो ये और अच्छा लगेगा डन सो ये कलर है जो कि वकार रिकमेंड कर रहे हैं कि आप ले लें और इसका शेड है ये जो के मुझे सूट करेगा या मेरी स्किन टोन के जो लोग हैं नहीं लिप कलर हम थोड़े से मैच देखते हैं जो न्यूड कलर आपके ऊपर जो सूट करेंगे अच्छा ड्राई जो करें ना वो नहीं चाहिए नहीं ड्राई लिप कलर हम आपके लिए शाइनी ले रहे आप इसमें हाफ एंड हाफ और काइंड ऑफ सेक्सी निकाल दीजिए हाफ एंड हाफ और काइंड ऑफ सेक्सी बहुत अच्छा कलर है ठीक है और इसके अलावा हम आपके लिए अच्छा आप मुझे कह रही थी कि आपको जो है वो कंसील का प्रॉब्लम ज़्यादा होता है आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट कंसीलर जितना भी मैंने अब तक यूज़ किया है तो इन सब में सबसे अच्छा कंसीलर जो है वो ये वाले कंसीलर है और ये कंसीलर किस चीज़ के लिए अंडर आई डार्क सर्कल्स के लिए ये सबसे एक तो इसकी अच्छी बात यह है कि बहुत जल्दी ब्लेंडेबल है और ये ड्राई कर देते हैं बहुत ज़्यादा ये आपको ग्लॉसी नहीं देते और ये मैट कर देते हैं और इसमें आपको डार्क सर्कल का जो भी प्रॉब्लम होता है जो भी आपके पफी आईज है डार्क सर्कल्स है वो भी नहीं है So, ये कंसीलर तो ये हम आपके लिए ले लिए थे आई थिंक बहुत सारी चीज़ें लेनी हमने और बहुत ही महंगी ले ली हैं सही हाँ अब लिपस्टिक ठीक है लिपस्टिक हमने रेड की लेनी है हम न्यूड एक अच्छी ऑर्डर देते हैं वो हमने मैक की निकाल दी आपने वो कलर ठीक है ठीक है मेरा ख्याल अभी डन विद मोस्ट ऑफ द थिंग्स सो आइए अब हम अपनी इस बास्केट को जो है वो चेक करने लगे हैं कि अभी कुछ रहता है क्या जो आपने इन्हें कहा है लेने के लिए वो दो कलर है लिपस्टिक के दो कलर्स हैं लिपस्टिक के तो ये निकाल के लेकर आती हैं हम इसको चेक करते हैं इवैल्यूएट करते हैं भारी लग रही है मुझे बहुत मेरा ख्याल है ये जेब
के लिए भी ब्रशेस किट मैंने आपके लिए नहीं ली क्योंकि आई नो कि आपके पास ब्रशेस मौजूद है। हाँ ठीक है, हम देखते हैं कि हमने क्या क्या कुछ चॉइस किया है और वो सब कुछ जो है जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे ख़वातीन का कितना रश है, कितनी ख़वातीन जो है यहाँ पे खुशी खुशी से शॉपिंग कर रही हैं। एक वकार ने मेरे लिए सिलेक्ट की है ये हाफ एंड हाफ मैच की, मुझे कलर बड़ा अच्छा लगा है मगर ये बहुत ही न्यूड नहीं है, ये भी बहुत ये बहुत मजे का कलर है। और आपको मैंने जो दूसरा कलर आपके लिए लिया है ये कौन सा है, इसका नाम क्या है इस कलर का? नहीं इन्होंने वो नहीं दिया जो मैंने इनको कहा था, आई थिंक हम मंगाते, हमें काइंड ऑफ सेक्सी चाहिए इसके लिए। जी काइंड ऑफ सेक्सी, वाह नाम ही बड़ा कमाल है। रेड आपके लिए इत्तेफाकन और अच्छा निकला है लेकिन रेड ऑलरेडी हम ले चुके हैं और ये बड़ा अच्छा सा खिलता हुआ पिंकिश रेड है। ओके और हमने लिया ये इल्यूमिनेटर बेस के लिए मिक्स करने के लिए, बेस तो हमने कोई ली ये आई अंडर आई जो आपके डार्क सर्कल्स वगैरह कंसीलर, ये हाइलाइटर अगेन अंडर आई, अच्छा ये नार्स का, ये सारी अंडर आई नहीं है ये आपके जितने भी आप फोरहेड नोज ब्रिज अपर लिप्स इन सबको हाईलाइट कर सकते हैं और जरूरत होती है हाईलाइट करने की। बिल्कुल ओके और एक्सपर्ट्स जॉब ठीक है। और ये हुदा के हमने लिए हैं लिपस्टिक, लिपस्टिक के पैलमेंट्स, ये हुदा की आई शेड किट सिलेक्ट की है विकार ने मेरे लिए कि ये आपके पास होनी चाहिए, ये हमारे लिए मैट लिप फिर खोलेंगे। अच्छा और इसके साथ नार्स का बड़ा अच्छा कलर है, ये नार्स का क्रीमी वो है पैलेट जो के लिया है। और ये क्या है, ये आपके कंटूर के लिए, ये आपको पता है मैंने स्पेशली आपके लिए इसलिए लिया है कि देखिए हमने जो होदा के पैलेट्स लिए इसके ड्राई कलर्स मौजूद हैं, इफ़ यू वांट अ लिटिल बिट स्मोकी तो आपके पास ये ग्रे ग्रेज ब्लैक है चारकोल कलर जिसको आप इससे ब्लेंड करेंगे तो बड़े मज़ेदार कलर्स बन सकते हैं। तो मैंने ये सोचते हुए दिए कि आपके पार्टी वेयर्स के लिए भी और आपके मॉडल शो के लिए भी आप दोनों ही चीज़ों के लिए कर सकते हैं। और ये ब्लश ऑन, ये ब्लश ऑन लिया है, उसके बाद हमने डियो का इनक्रीज शाइनर लिया है एंड फिक्सचर है, मेकअप फिक्सर है और जो अंडा आपको पसंद था ये लिया हमने और ये प्राइमर लिया, ये बेस्ट है, ये प्राइमर जो कि बेस्ट है उनके ख्याल में और उन्होंने मुझे रिकमेंड किया और हमने मस्कारा लिया, और हमने मस्कारा लिया। ये कितने की होगी भला ये हमारी किट? हाँ ये एक सोचने वाली बात है, एक हमारी है बड़ी रीजनेबल किट, ये आपको अराउंड 40-45 पड़ेगी। कितनी 40 की तो कम से कम, क्योंकि देखिए 9000 का ये है, 8000 का ये है, 10000 का ये है, तो ये तो सादे सादे जो है चीज़ें, ये 4000 की ये है। गुड सो एक बहुत एक्सपेंसिव हो गई और एक रीजनेबल वाली जो हमने की थी ये वाली, ठीक है हम इन दोनों की प्राइस करवाते हैं ताकि हमें पता चल सके। आपने देखा हमने वही चीज़ें खरीदी हैं लेकिन ये बहुत ब्रांडेड है, बहुत ज़ाहिर क्वालिटी की इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं, ये वो हैं जो कि अगेन अच्छी क्वालिटी के सब प्रोडक्ट्स हैं लेकिन रीजनेबली प्राइस हैं। तो हम देखेंगे कि इन दोनों की प्राइसेस जो हैं वो क्या बनती हैं इन दोनों बास्केट्स की। आ जाओ गर्ल्स और उसके बाद हम जाएंगे अपने स्टूडियो में, और स्टूडियो में जाकर हम इन्हीं प्रोडक्ट्स के साथ हम सब अपना मेकअप करेंगे, सब मेकअप रिमूव करेंगे। बिल्कुल और नए मेकअप से मेकअप करने का मजा अलग आता है। हाँ और हम देखेंगे कि ये प्रोडक्ट्स जो हैं इनके साथ क्या मेकअप होता है, क्या चेंज आता है। अगर इतने पैसे खर्च के भी मैंने वही वाली फरा लगना है तो सारे पैसे मैंने आपसे ले लेने, ठीक है डन डन ठीक है। मतलब इतने पैसे बंदा खर्चे तो कुछ तो फर्क आना चाहिए ना। लेकिन आप चलते हैं काउंटर पे और देखते हैं कि क्या क्या कीमतें जो है वो इनकी बनती हैं। ये ले जी पहले हमारी महंगी वाली बास्केट की, देखते हैं क्या कीमत बनती है, अंदाजा गैस करो क्या कीमत होगी। 40-45 आपके क्या हाल है? 35 से ऊपर होगा। 35 से ऊपर, देखते हैं किसका गैस ज़्यादा सही है। कितने का? 3300 का, 7600 का। कितना बना बिल? कितना बना टोटल? सबके अंदाजे गलत साबित हुए हैं। और ये भी जरा ये ब्रशेस भी इन्होंने किए भी जरा करें कि इनकी क्या कीमत है। ठीक है 21 है ना? हाँ ठीक है। हम्म,
ठीक है ठीक है, तो कितने हो गए टोटल? 76,400 आज खर्चा हो गया फरा का बहुत. हाँ ठीक ठाक. और इसके बाद अगर मैं आपको अभी प्रोग्राम के अगले हिस्से में एक नई फरा ना नजर आई तो सारे पैसे जो है वो कार दें. डन, क्योंकि आपने जाके इनसे मेकअप करना है. ठीक है. अच्छा, हमारी एक रीजनेबल किट, इसकी भी कीमत हमें करके आप देंगे कि हमने जो एक इकोनॉमिकल किट खरीदी है जिसमें वही सारी चीज़ें हैं, लेकिन सिर्फ हमने वो जो ब्रांड हॉका नहीं है इसमें, हम इसमें ब्रांड कॉन्शियस नहीं थे, हालांकि सब भी बहुत अच्छे ब्रांड्स हैं मगर इतने ओवरली प्राइस नहीं है. कितने हो गए? 17,000. इसको तो आप रीजनेबल कहेंगे. जिस बंदे की टोटल तनख्वाह बेचारे की 20,000 रुपया हो, उसने 17,000 रुपए की बीवी को शॉपिंग कैसे करवाएगा? वो महीने में सेव करे, बीसी डाले. आपको कमेटी डालनी पड़ेगी और वो निकलेगी तो फिर, लेकिन थोड़ी थोड़ी करके एक एक चीज करके कर लें आप शॉपिंग. कोई बात नहीं, इस एनिवर्सरी पे गिफ्ट दे सकते हैं, 2,000 रुपए 1,000 रुपए करके महीना जमा कर दें. डन. सो अल फतेह स्टोर लाहौर से हमने अपनी दोनों ब्यूटी किट्स हैं वो ले ली हैं और अब हम जा रहे हैं अपने स्टूडियो की तरफ. और जब हम जाएंगे अपने स्टूडियो में तो मेरा होगा मेकअप इससे और इनसे हम मेकअप करेंगे अपनी तीनों ब्यूटीज का और देखेंगे कि क्या फ़र्क, क्या चेंज आता है. आपने अभी भी हमारा मेकअप देखा है, हमने मेकअप किया हुआ है, हम सब तैयार हैं और हम सब जिस तरह से हम तैयार होते हैं, लेकिन अब वकार हमें तैयार करेंगे क्योंकि हम अब जाके कपड़े चेंज करेंगे. हमने जाना है वेडिंग में और हम सब अच्छे अच्छे से कपड़े पहनेंगे, मेकअप रिमूव करेंगे और फिर आप हमें तैयार करते हैं. डन. ठीक है. सो एक ब्रेक लेंगे यहाँ पे और ब्रेक के बाद हमारी आपसे मुलाकात हो रही है स्टूडियो में. मैं और हम तीनों हम यहाँ पे मौजूद है, बिल्कुल जैसे कहते हैं ब्लैंक फेसेस, कुछ भी नहीं लगाया हमने और अब हम करने लगे हैं मेकअप शुरू. पहले मेरा मेकअप मेरी एक्सपेंसिव किट से और फिर हमने जो एक रीजनेबल किट बनाई है उनके साथ हम सब देखेंगे कि क्या चेंज आता है. आप भी जरा गौर कीजिएगा कि क्या मैं एक नई फरा बन गई हूँ. चलें पहले क्या लग रहा है? पहले हम प्राइमर लगा रहे हैं. सबसे पहले प्राइमर. ओके. और प्राइमर जो है मैंने जिंदगी में कभी अप्लाई नहीं किया इससे पहले, तो इससे क्या चेंज आने वाला है? प्राइमर से तो आपकी स्किन थोड़ी सी बेहतर होगी इसमें, कि आपको मेकअप जो है वो नुकसान नहीं देगा. ओके ठीक है. देखिए प्राइमर लगाया, फील करें आप स्किन, आपको चेंज लग रही? सॉफ्ट लग रही. ठीक है. कैसा लगा आपको इतना सारा मेकअप खरीद के? सही वाला बताऊं? हाँ. मतलब इतने पैसे खर्च के कैसा फील होता है? मेकअप पे तो बुरा नहीं लगता, चीजें अच्छी आ जाए तो फिर अच्छा फील होता है. तो फिर अच्छा फील होता है. ट्रू. अच्छा जी, तो अब हम कर रहे हैं, हम आपके फाउंडेशन लगा रहे हैं. फाउंडेशन. अच्छा, मुझे फील होता है कि मुझे अंडर आई कवरेज जो है क्या उसकी जरूरत है? जी. और वो किस चीज से करेंगे आप? वो हम जो आपका मैक हमने कंसीलर लिया था, ठीक है, हम उसी से कंसील करेंगे. डन. तो हमने अपनी फाउंडेशन अप्लाई की है जो कि हमने मैक की आपके सामने पिक की थी, NC20 थी ना? या उसके अंदर जो हमने शाइन शिमर लिया था आपका, वो हमने ऐड किया इसमें. डन. सो हमने मैक की बेस जिसमें हमने क्या चीज डाली है? इल्यूमिनेटर था हमने डाला था इसके अंदर, जो हमने आपका, ठीक है, सेफोरा से लिया था. ठीक है, सेफोरा का इल्यूमिनेटर डाला है और वो आपके सामने आप ब्लेंड करके हम फेस के ऊपर लगा रहे हैं. ठीक है, अब देखिए. अच्छा बेकार, थोड़ी एनर्जी में, क्योंकि मैं तो अभी यहाँ बैठ गई. तुम लोग यही चुप करके नहीं बैठना, बातें करते रहना साथ साथ. इधर आ जाओ, बल्कि यहाँ आ जाओ साथ. सारी हम तो देख रहे हैं. नहीं, यहाँ पे आ जाओ, साथ आ जाओ, क्वेश्चन करते रहो, बातें करते रहो. ठीक है. अच्छा जी, सो तुम लोग मेरे पास यहाँ पे खड़े रहो. वैसे ही बंदे को जरा सहारा हौसला रहती है कुछ. और साथ साथ ना अब आप समझो कि आप एंकर हो और मैं गेस्ट हूँ. अच्छा, बेस के बाद आज आप लोग भी सीख लेना कि आप क्या क्या कर रहे हैं, क्योंकि जब आप लोग के फेस पे हो रहा होता है तो उस वक्त तो आप लोग जो है नजर नहीं आ रहा होता. इस तरह हमने हल्का हल्का फाउंडेशन लगाया. आप लोग को भी फायदा होगा इसे देखने का कि जब आप लोग खुद लगाओगे अपने फेस पे तो आप किस तरीके से लगाओगे. पहले आपने स्पंज पे लगाने के बाद ब्यूटी ब्लेंडर पे
आपने पहले पूरे फेस पे स्प्रेड करना है इवनली, ताकि ऐसा ना हो कहीं ज्यादा हो कहीं कम ना लगे आपको। देखो और आप टैप कर रहे हैं ना, उसके बाद जब आपने स्प्रेड कर दिया, आपने इक्वल अमाउंट पूरे फेस पे और पूरे नेक पे जो है वो कवर कर दी है, उसके बाद हम रुका। अच्छा, मैं एक और आपको बात बताता हूँ, जब आप लोग फाउंडेशन लगाते हैं तो फाउंडेशन के अंदर आप उस वक्त तक टैप करते हैं जब तक स्किन के ऊपर एक खास शाइन नहीं आ जाता। अगर आप फौरन फाउंडेशन लगा के फौरन पाउडर लगाते हैं तो वो केकी हो जाता है, फाउंडेशन को सेट होने का टाइम नहीं मिलता। ठीक है, लेकिन मैं पाउडर ज़्यादा नहीं लगाती हूँ। जी आई नो। तो अब आप लगाएंगे? हाँ, हम बहुत लाइट पाउडर लगाएंगे। ओके डन। तो आप अवॉइड कर सकते हैं क्योंकि उसके ऊपर आप पाउडर तो लगा ही रहे होंगे, जो अगर आप ब्लश लगाएंगे तो पाउडरी होगा, आप कंट्रोल कर रहे होंगे तो पाउडरी होगा। ठीक है, और जो हमने शाइनर मिक्स किया है इसमें, उसकी वजह से क्या रिजल्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं? खास शाइन आप लोगों को नजर आ रहा है, ग्लो आ रहा है उससे। अच्छा, ठीक है। सो ये कितनी रेशो में साथ मिक्स करना है? ये जस्ट वन ड्रॉप, यानी जितनी भी हमने फाउंडेशन है उसका चौथाई हिस्सा। ठीक है, वो डालकर तो उसको आपने ब्लेंड करके हमने अपने ब्यूटी स्पॉन्ज पे लगाना है। जी एग्जैक्टली। अब आप देखिए पूरा इवनली जो है वो पूरे फेस पे स्प्रेड हो गई है फाउंडेशन, और हमने बहुत ज्यादा अमाउंट में भी फाउंडेशन नहीं लगाई है। लेकिन अगर आप तीनों इस गौर से देख रहे हो, जो फाउंडेशन होता है ना, आप लोग लगाने के बाद फौरन पाउडर लगा लेते हो, उससे क्या होता है लाइंस बन जाती हैं फेस पे, क्रैक्स बन जाते हैं, क्योंकि फाउंडेशन सही से ब्लेंड हो नहीं पा रही होती और हम उसको पहले पाउडर दे देते हैं। डन। ठीक है, अब हम इनके फेस पे पाउडर लगाएंगे। और कंसीलर बेस के बाद यूज करते हैं? जी, मैं कंसीलर के साथ ही लगाऊंगा, पाउडर पहले मैं सेटअप कर दूं उसका। ठीक है। अच्छा वकार, यस, मेरी नेक साथ मैच करें, तो नेक कैसे मैच होगी साथ में? नेक पे भी बेस लगाइए। लगा दिए? जी जी, नेक पे बेस लगा दिए। फिर हमने जो आपका ये कंसीलर लिया था, हाइलाइटर आपका, जो आप कहते हैं कि खाली आंखों के नीचे, ये आप इन एरियाज पे भी लगा सकते हैं। इन एरियाज पे लगाना क्यों जरूरी है? ये हाइलाइटेड एरिया होते हैं, इसके ऊपर आप ये इन जगहों पे आपने शिमर लगाना होता है बाद में। ठीक है, तो अगर नीचे लाइट बेस होगी तो आप इजीली शिमर को ज़्यादा इन्हेंस कर सकेंगे। अच्छा, और इसकी जो इंटेंसिटी होती है बहुत ज़्यादा लाइट होती है, उसकी वजह से क्या होता है कि ये बेस के साथ बहुत जल्दी ब्लेंड हो जाता है और आपको रिंकल्स नहीं देता। और कंसीलर में भी शेड्स होते हैं, आपको कंसीलर अपनी बेस से लाइट। जी, अगर आप कंसीलर लगा रहे हैं तो कंसीलर आपका वन शेड डार्कर होना चाहिए, लेकिन अगर आप हाइलाइटर लगा रहे हैं तो आपकी वन शेड लाइटर होना चाहिए। तो हमने हाइलाइटर लगाया, हमने हाइलाइटर लगाया। ठीक है, और कंसीलर को हाइलाइटर की जरूरत? जी, हमने कंसीलर लगाना होता तो हम पहले लगाते हैं कंसीलर और थोड़ा डार्क लगाते हैं। ठीक है, हमने कंसीलर नहीं लगाया, इनके डार्क सर्कल ज्यादा नहीं थे इसलिए। जी, और इनकी थोड़ी सेंसिटिव स्किन है, इस पे आप बहुत ज्यादा फाउंडेशन लगाएंगे तो क्लियर स्किन है ना, क्लियर स्किन है, बहुत ज्यादा फाउंडेशन लगाएंगे तो वो भी केकी बन जाएगा। ठीक है, अब हम पाउडर सेट कर रहे हैं। बहुत प्यारी है, इतना जरूरत ही नहीं है। ओह थैंक यू वेरी मच मारूफ, मुझे तो वैसे ही बहुत अच्छी लगती है, अब और अच्छी लग रही है, तो बहुत ही ज्यादा अच्छी लग रही है। अब आप देखिए कि जो हमने इसमें शाइनर बेस के अंदर ऐड किया था, उसकी वजह से फेस पे खास ग्लो आ जाता है, क्योंकि अब 2018 के अंदर ड्राई मेकअप बिल्कुल भी इन नहीं, और आपके पाउडर में भी। लेकिन जरूरी है कि ये बात हमारा कैमरा स्टाफ सुन ले, क्योंकि जब भी ग्लो आने लगता है ना तो वो कहते हैं पाउडर करें पाउडर करें, शाइन आ रही है। ओ, क्योंकि कैमरा पे ऑयली नजर आते हैं। लेकिन जो ऑयल होता है, ऑयलीपन इट्स अ डिफरेंट थिंग जब स्क्रीन पे, लेकिन जब आपने शाइन होगा तो शाइन स्पेसिफिक प्लेस पे होगा तो वो प्यारा लगेगा। बिल्कुल सही। सो आज हम देखते हैं कि क्या शाइन और क्या चीज जो है नहीं नजर आएगा। ऊपर देखिए, और आपको पता है मैं ये वाला ब्लश भी नहीं लगाती इससे, मुझे लगता है कि इससे ना बहुत, क्योंकि हम ऑलरेडी आपका फेस कंट्रोल कर चुके हैं तो इसलिए हमें अब इस बात का डर नहीं है। नहीं करते आज वही होने वाला है, सब कुछ सबसे चेंज लगना ना, पर आपने डिफरेंट फरा लगना है तो हां, नहीं डिफरेंट नहीं, नई फरा, नई फरा, नई सुबह नई फरा के साथ। अच्छा, अब हम फरा की आईब्रोज करेंगे। थोड़ा सा मेकअप का बड़ा खतरनाक होता है, जैसे कि आपकी शक्ल बड़ी अजीब सी लग रही होती है ना, इस वक्त आप बिल्कुल अजीब नहीं लग रही। और ये वो टाइम होता है जिसमें आपका, आपके कमरे में वैसे भी कोई आ जाए ना, आपको उस पर भी गुस्सा आ जाता है। यार अभी मैं तैयार हो रही हूं, अभी गुस्सा आ जाता है, देखने की क्या जरूरत है, थोड़ी देर तो दे, टाइम तो दे। हम सिर्फ इसको ब्लेंड करने के लिए हमने कलर लगाया है। अच्छा
अच्छा आज आपको पता चलेगा कि आपने मेकअप किया है। अच्छा? आपको रोज पता नहीं चलता कि आप मेकअप करती हैं। लाइट करती हैं ना? हाँ, बहुत ज्यादा लाइट, बिल्कुल नेचुरल सा होता है। आज पता चलेगा कि मेकअप हुआ है। आज क्योंकि शादी पे जा रही है ना। अच्छा तो रोजाना में कहाँ जाती हूँ? मॉर्निंग शो में आती हूँ। मॉर्निंग शो में होती ही शादी है हर दूसरे तीसरे दिन, तो हम एक तरह से रोजाना ही सुबह सुबह शादी में जा रहे होते हैं। तो वो बहुत लाउड हो जाएगा। आप चेंज भी करवा सकती हैं। नहीं फिर आप बताएं, ये होस्टिंग करना आसान है या एक्टिंग करना आसान है? मुझे तो लगता है कुछ भी आसान नहीं है, है ना? मैं खुद ये कहती हूं, मेरे ख्याल से कुछ भी आसान नहीं होता। आपको सबके लिए मेहनत करना पड़ता है। ये था कि एंकरिंग करना आसान है या मेकअप करवाना आसान है? मेकअप करवाना तो बहुत आसान है, कुछ भी नहीं करना पड़ा। अच्छा मुझे लगता है कि मेकअप कराना मुश्किल है। इतनी सबर से मैं तो नहीं करा सकता किसी मेकअप का। मेरा कोई कैरेक्टर का मेकअप होता तो मैं खुद करता। ऐसे कमाल गेटअप्स किए मैंने, जो काम इंसान खुद बहुत अच्छा कर सकता है वो किसी पे ट्रस्ट नहीं करता कि नहीं मैं खुद कर लूंगा। अब लाइनर लग रहा है। अच्छा आप इन पे क्यों ब्लैक लाइनर लगा रहे हैं? नॉर्मली आप ब्राउन सजेस्ट करते हैं। क्यों पे? मैं सिर्फ इनकी बेस जो है वो उसको थोड़ा सा ब्लेंड करूंगा। ठीक है, लाइट सा। खातिन लड़कियों आप तो बातचीत कर सकते हैं, मेरा तो मेकअप हो रहा है यार। हम मेकअप देख रहे हैं, रिलैक्स करो ना कि मैं मेकअप पे भी मेरी एंकर तो ना बनाओ ना। मेकअप में मेस्मराइज हैं। हां बिल्कुल, इसका फील ही बड़ा मजे का है। मुझे वैसे मोस्टली जब कोई मेकअप कर रहा होता है या मैं किसी को देख रही होती हूँ तो मुझे नींद आ जाती है। मतलब मैं किसी को देख भी रही हूँ ना कोई मेकअप कर रहा है, मुझे देखते देखते नींद आ जाएगी। नशे वाला मेकअप होता है, नशीला मेकअप। मेकअप देखने में ज्यादा मजा आता है। मैं भी जब ट्यूटोरियल्स वगैरह देखता हूं तो मुझे देखने में ज्यादा मजा आता है। अच्छा मैं अक्सर YouTube पे देखती हूं, निकाल वैसे मुझे करवाने पे ज्यादा मजा आता है। अच्छा अच्छा, बहुत से लोग कहते हैं कि ना नीचे वाली लैशेस पे ना नहीं लगाना चाहिए मस्कारा, तो वो कुछ मेकअप ऐसे होते हैं जिसके अंदर आपको नहीं लगाना चाहिए। क्यों? वो कौन से मेकअप होते हैं जिसमें से अगर आप बहुत हाई डिफाइन मेकअप कर रहे हैं, नीचे आंखों की पूरी लाइन बन रही है, तो उसमें नहीं करना चाहिए। अभी तो हम बहुत फ्रेश से मेकअप कर रहे हैं। ठीक है, मेरे ख्याल से तो जब नहीं लगाते तो फिर ऊपर और नीचे डिफरेंस आ जाता है। अच्छा इसमें एक और भी चीज़ होती है, अगर आपको मेकअप आप कर रहे हैं और आपको लगता है कि ज़रूरत नहीं है नीचे मस्कारा लगाने की, तो यू कैन यूज़ ब्राउन कलर आंख के नीचे। ब्राउन मस्कारा यू कैन यूज़। ब्राउन मस्कारा, वैसे मस्कारा में भी काफ़ी कलर्स आ गए हैं, मैंने ब्लू भी देखे हैं। ब्लू तो बहुत पुराना हो गया, ब्लू हो गया, ब्राउन हो गया, ब्लैक हो गया, और नहीं मैंने भी देखा अभी तक। आज आपको अपना आई कलर भी अच्छा लगेगा इसमें का। अपनी आंख का रंग यानी लाइट है ना। See you can see. सही बात है। Now you can see your eyes. I can see my eyes. Give me mirror. Yeah. I can see my eyes. आंखों की तारीफ नहीं की तुमने अभी तक मारो। बोला तो था कि प्यारी प्यारी आंखें। इतनी प्यारी आंखें। Thank you so much. So ये आंखों का कलर लाइट सिर्फ आपके मेकअप की वजह से लग रहा है? देखिए ना आपका, आपको चेक करें। मुझे तो देखने में लगा है कि आँखों की मतलब जब हमने ब्राउन्स यूज किया है ज्यादा, जिसकी वजह से ये एक तो ब्राउन की वजह से थोड़ा सा आपका आई कलर डिफाइन होता है। ठीक है, और मैंने आपका जो कलर की ब्लेंडिंग की है वो इस तरह की है कि वो आई कलर ज्यादा एनहांस होगा। अच्छा आप नॉर्मली मैंने देखा है आप आउटलाइन के साथ लिपस्टिक लगाती हैं, आज हम थोड़ा सा चेंज करेंगे, हम आपके बहुत बेज कलर नेचुरल कलर लगाएंगे। ओके, और अगर हम ड्रेस के साथ पिंक चले जाते तो? पिंक से आगे कुछ ड्रेसेस ऐसे होते हैं, अब जैसे मैंने इनका जो मेकअप किया है वो एक बहुत नेचुरल मेकअप है, इसमें अगर मैं पिंक लगा दूंगा तो वो एकदम से ब्लेंड नहीं कर पाएगा। कहते हैं आई मेकअप के अकॉर्डिंग लिपस्टिक लगानी चाहिए, क्या ऐसा ही है? जी बिल्कुल एग्जैक्टली, लेकिन उसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। जिस तरह हम सारा लाइट में जा रहे हैं, इतना डार्क नहीं गए, और हम ग्लॉस भी नहीं लगा रहे। ग्लॉस क्यों नहीं लगा रहे? ये हमें जरूरत नहीं, आपके आपके सही के पाउटी लिप्स हैं। देखा हो गई ना, होंठों की भी तारीफ हो गई, हो गई, ये रह गया, हो गई, सब कुछ तो हो गया, आप क्या रह गए? अच्छा जी आखिरी में हम क्या करेंगे? आइस बंद कीजिएगा। मेकअप फिक्सर
ये कितना ज़रूरी है? ये बहुत ज़रूरी है, इससे क्या होगा कि थोड़ी देर में आपकी जो मैंने मेकअप लगाया वो सब सेटल हो जाएगा, क्योंकि हमने प्राइमर लगाया था, मेकअप ज़्यादा अंदर नहीं गया, जितना मेकअप रहेगा वो आपके फेस पे सेटल रहेगा ना, आपको पसीना आएगा और आपके पोर्स भी बंद रहेंगे। अब मैं आँखें खोलूँ? हाँ, यू कैन। अच्छा, ये मेकअप कितनी देर तक चलेगा? उसके बाद हम अभी कुछ और रह गया, और आपने देखा मैंने कोई हार्श लाइंस नहीं बनाई है, सॉफ्ट, बहुत सॉफ्ट मेकअप लग रहा है। उसके बाद हम ब्रश लेंगे, ठीक है? आप इस साइड की मांग करती हैं, आप इस साइड की, दोनों साइड से, लेकिन इस वक्त इस साइड की कर लेते हैं। सो डन, वाह वाह, कैसा लग रहा है आपको? मेरे तो बहुत अच्छा लग रहा है यार, बहुत डिफरेंट लग रहा है। इतने पैसे, नेचुरल, मतलब कितने थाउजेंड की किट थी? 75,000 का ये मेकअप हुआ है। थैंक यू वेरी मच, माई मेकअप इज डन। और अब वकार, थैंक यू सो मच, मैं तो रिकॉर्डिंग में देखूंगी और मुझे नजर आएगा जाके कि कैसा मेकअप हुआ, तब मैं आपको एक दफा क्लोजअप देखना चाहेंगे। सो मेरा क्लोजअप जो है वो लेंगे और लेकर जरूर दिखाइएगा, ताकि पता चले कि वकार ने जो मेकअप किया वो कैसा आ रहा है। मारुफ का मेकअप जो है वो हम करने लगे हैं, और इसमें ये वो मेकअप है जिसमें हमने बहुत ज्यादा पैसे नहीं खर्चे, मगर फिर भी 17,000 की हमारी किट बनी और जल्दी हो जाएगा। अच्छा, जल्दी हो जाएगा। सो हम मेकअप में क्या करेंगे? इन्होंने भी शादी में जाना है। हाँ, हम थोड़ा सा इसको हैवी करेंगे, ठीक है? और हैवी का मतलब क्या है? बहुत हैवी नहीं, लेकिन हम नेचुरल रखेंगे थोड़ा सा। ओके, डन। सो अब सबसे अच्छा मुझे लगता है कि इनकी स्किन को पहले मेकअप फिक्सर हम थोड़ा सा लगाएंगे। उसकी वजह? उसकी वजह ये कि इनकी स्किन बहुत क्लीन है, साफ सुथरी है, तो वो जल्दी प्रिपेयर हो जाएगी, मुझे और फाउंडेशन कम से कम लगाना पड़ेगा। अच्छा, मुझे हमेशा ये लगता रहा है कि मेकअप फिक्सर का मतलब ये है कि मेकअप जो है ना वो फिक्स करने के लिए, नहीं नहीं, ज्यादा देर जब आपने मेकअप रखा है तो स्किन टोन रहती है, मॉइस्चराइज रहती है, आपकी स्किन के ऊपर पैचेस नहीं बनते, ड्राइनेस नहीं आती, क्रैक नहीं आते। सो हम बेस अप्लाई कर रहे हैं, बेस अप्लाई कर रहे हैं बहुत लाइट बेस जो कि हमने अपनी मेकअप किट में खरीदी थी, और ये बहुत सिंपल सी एक बेस है जो बड़ी इजीली अवेलेबल है, और आप बड़े आराम से जाके देख सकते हैं अपनी स्किन टोन के अकॉर्डिंगली सिर्फ आपने सेलेक्ट करनी है। हमने भी इनका लूज पाउडर और मैक का जो खरीदा था, हम उसी से इनको, ठीक है, हमने पाउडर किया, जितनी बेस होगी उतना अच्छा लगेगा, उतना अच्छा होगा। तो लेकिन आजकल की बेबीज को बेस पसंद नहीं है, बिल्कुल नहीं पसंद है, और वकार का तो कहना है कि बेस कम से कम होनी चाहिए, जितनी कम होगी उतनी क्रैक नहीं करेगी। और एजिंग जो स्किन होती है, जिसमें उनके फाइन लाइंस, उनको तो बहुत कम लगाना चाहिए। हमने जाते हैं मूस फाउंडेशन आपके लिए खरीदी थी, हाँ, उनको मूस फाउंडेशन लगाएं जिनको स्किन पे थोड़ी थोड़ी रिंकल्स आ गए हैं, या फिर बहुत अच्छी स्किन पे मूस फाउंडेशन अच्छी लगती है, या बहुत एजेड स्किन पे। अच्छा, तो दोनों के दरमियान की स्किन वालों को नहीं लगानी चाहिए? नहीं, क्योंकि देखिए मूज अगर जो खूबसूरत बहुत अच्छी स्किन है उस पर वो बहुत लाइट लेयर देगा, और जो एजेड स्किन है उसमें इतना ब्लेंड हो जाएगा कि वो रिंकल्स या उस क्रीजेस में आएगा नहीं, ठीक है। सो जिन लोगों की स्किन एजिंग में थोड़ा सा इफेक्ट्स ले चुकी है वो मूज बेस जो है वो यूज करें। और वैसे हमने मूज बेस ही पिक की थी ना जी इनके लिए। अगेन हम आईब्रोज कर रहे हैं, एंड आईब्रोज को अच्छा सा शेप, आईब्रो में बहुत सॉफ्ट इनकी करण की, मुझे इनकी बुशी आईब्रोज ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। ये मोनो हाइलाइटर कहलाते हैं, जिनके अंदर कलर नहीं बल्कि ग्लिटर होता है, और ये जब लेने जाएं तो हम इसी नाम से मोनो हाइलाइटर, मोनो हाइलाइटर, ठीक है। सो मोनो हाइलाइटर जो है वो उसका नाम लेकर आपने ये लेना है। मैं वैसे दिखा भी देती हूँ अगर आपकी इजाज़त हो, वकार आपकी इजाज़त है। सो ये प्रोडक्ट जो है जो यूज की गई है वो ये है, ये इसका नंबर है, ठीक है, और ये इसका ब्रांड मेबेलाइन की है ये, एंड इट्स गुड। अच्छा, ये इतने बोल्ड कलर्स हैं आईज के ऊपर चल रहे हैं आजकल, तो आपको ये एक्सपेरिमेंट करना चाहिए, और कौन कब करना चाहिए जब आप इतना बोल्ड कलर जो अपने लिए चूज करें? मुझे लगता है कि वैसे आपको एक्सपेरिमेंट्स करते रहना चाहिए कि आप पे कलर्स क्या सूट करते हैं। सिर्फ एक कलर्स पे तो ऑफकोर्स आप पूरा मेकअप सारा वक्त नहीं कर सकते, लेकिन उसको अच्छी तरीके से अप्लाई करना इट्स इम्पॉर्टेंट, ठीक है। सो हमने सिर्फ लिड के ऊपर डार्क ग्रीन कलर जो है वो अप्लाई किया है, बिल्कुल नॉर्मली लोग करने से डर जाते हैं इस कलर को, हाँ बिल्कुल, पीकॉक वो जो उसके मोर के पंख में हरा रंग होता है ना, जितना वो शाइनी होता है और जिस तरह का वो होता है, वही कलर इस वक्त वकार ने अप्लाई किया। अच्छा,
सच में अच्छा लग रहा है भाई, आंखें बहुत प्यारी हैं मारो। अब आपकी बारी है ना, कॉम्पेंसेट करें वापस, लेकिन वाकई प्यारी हैं। मेरे बालों की आंखों की सबसे ज्यादा अच्छा लगता है डिस्टेंस, उसका जो लिड एरिया है वो इतना इतना मजेदार है कि उसके ऊपर कोई सा भी मेकअप जो है बड़े आराम से किया जा सकता है और वो बड़ा अच्छा जाएगा। अब ऑफ कोर्स हमारे पास एक हार्श कलर आ गया है कि हम ब्लैक के साथ हमारी सॉकेट है, तो हम उसको जो है थोड़ा सा ब्राउन के साथ शेड देंगे ताकि ग्रीन उसके साथ ज़रा कॉम्बिनेशन में आ जाए। ठीक है, सो आज आप देखेंगे ये स्मोकी का, इसको मेकअप कहेंगे या इट्स अ काइंड ऑफ स्मोकी। स्मोकी का मतलब ये नहीं कि वो काला ही होगा तो स्मोकी होगा। हाँ, वैसे कहा उसे जाता है, वो कहते हैं जो काला होगा वो स्मोकी होगा, और कोई स्मोकी नहीं होगा। लेकिन आज हम आपको एक ग्रीन के साथ स्मोकी मेकअप बता रहे हैं जो आप कैरी कर सकते हैं, और वकार आपको वो मेकअप जो है डिटेल के साथ बता रहे हैं। तो ये किस कलर से ब्लेंडिंग की ऊपर? ये मैंने ब्राउन कलर से की है, ब्राउन शेड से। पहले हमने ग्रीन कलर लगाया, उसके ऊपर हमने ब्लैक कलर से अपनी सॉकेट लाइन जो ब्लेंडेड, उसके ऊपर हमने ब्राउन के साथ ब्लेंड कर। बिल्कुल सही। अब क्या होने वाला? कभी कभी मेरा दिल चाहता है कि मैं लाइनर वगैरह का नाम लूं और वो उठ के खुद ही आ जाए। अच्छा। आपका असिस्टेंट कहाँ गया है? यहाँ से आए यहाँ पे ताकि वो चीजें जो वो पकड़ाते रहे यहाँ। ठीक है, तो हमने ये लाइनर सख्ती से लाइन दी है हमने। ठीक है, और ये लाइन जो हमने आईलिड के बिल्कुल ऊपर दे दी, बिल्कुल ऊपर दी है, और अब हमने इसको ब्लेंड कर लिया। हमने विदाउट एनी कलर ब्लेंड कर लिया। ओके, तो बहुत लाइट सा। अब आप देखिए कि एक सॉफ्टनेस भी आ रही है, और साथ साथ ये गोल्ड कलर है आंख के ऊपर, साथ साथ जो कलर हम चाह रहे थे हमारे लिड पे जो हमने लगाया था वो कलर भी हमें मिल गया है। डन। ठीक है, ये चलते हैं। अच्छा, अब हम थोड़ी सी आँख की शेप को डिफाइन करेंगे, और उसके लिए हमने दोबारा लाइनर लिया है। हमने लाइनर अप्लाई करना है। ठीक है, आँख को लिमिट है। पूरी आँख के नीचे लगा रहे, पूरी आँख के नीचे लगा रहे। ओह माय गॉड, मारो कब मैं तुम्हारी तारीफ कर लूँ। अभी नहीं, अभी नहीं, मेकअप खराब हो जाएगा। क्यों तारीफ की बात है, तुम्हारा मेकअप खराब हो जाता है? नहीं नहीं, मैं हंस पड़ूंगी ना। अच्छा, ये ब्लैक पेंसिल है? यस। ओके, सो आंखों में काजल या ये ब्लैक पेंसिल आप दे दें। यस, आंख नीचे कर दें, और उससे आंख जो है वो एनहांस जबरदस्ती हो गई है और हो रही है, ऑलमोस्ट हो गई है। जो देखा जाता है ना वो बेस से आपका मतलब करते हैं, लेकिन आंखों की वजह से ज्यादा चेंज हो सकता है इंसान। बेस से तो इंसान बिल्कुल ही बदल जाता है, क्योंकि देखिए मारुख जो है वो बहुत यंग है, तो हम उनको ऐसा रखें कि वो बहुत ज्यादा उनके ऊपर आई मेकअप अगर स्मोकी हुआ है तो वो आंटी वाला स्मोकी ना हुआ हो। ठीक है, सो ये हमने आपका मस्कारा क्या बहुत अच्छा है, या आप लगाने का स्टाइल अच्छा है, कुछ है, क्योंकि आप मस्कारा सिर्फ लगाते हैं और लगता है कि बस जरूरत नहीं है किसी और चीज़ की। ये क्रीमी मस्कारा है या दूसरा? नहीं, वाटरप्रूफ है, आईज़ वाटरप्रूफ मस्कारा है। मुझे मस्कारा दिखाएं, कमाल मस्कारा, किसका है ये? सेफोरा। सेफोरा का, सेफोरा का कौन सा मस्कारा है? Outrageous curl. So it's amazing mascara जो वकार यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे। सो ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो मुझे बड़ा फैसिनेट किया है। और वकार आपको कैसा लगता है? मुझे बहुत पसंद है। पसंद है ना? तो ये जिस अमेजिंग, सो जिन लोगों को चाहिए कि वो ऐसी आई लैशेज जैसे अभी आपको मारुख की नज़र आ रही हैं जो एनहांस हो रहे हैं मस्कारा लगाने से, वो यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, अब हम इसके लिपस्टिक लगाएंगे। अच्छा, लिपस्टिक हम कैसे लगाएंगे मारुख के? जो हम लिप इसका शेप है इस पे लगा के हम इसको ब्लेंड कर दें। अब ऐसा हम क्यों करेंगे? कि हमें मारू के लिप्स पे बहुत लिप कलर चाहिए नहीं है। ठीक है, तो हमने इसको डैप करेंगे बस, खाली आउट करने बैठे नॉर्मल रखो। ठीक है, हाँ, तो हमने इसको ब्लेंड कर दिया, लिपस्टिक लगा हुआ भी है और नहीं भी लगा हुआ। उसके बाद हम हल्का सा एक ऑरेंज कलर लेंगे
साफ करो बेटे, पाउडर कर देंगे इसको। इससे क्या होगा ये जो अभी किया? देखिए इससे लिपस्टिक नहीं भी लगी हुई और लगी हुई भी। मारो, सो यू लुक लवली। लेकिन अब जो आपने सबा का मेकअप करना है ना, इसमें अच्छा देखिए सबा के डार्क सर्कल्स नहीं है, बट क्योंकि शीज फाइन स्किन है, थोड़ी पतली है, तो आप देखेंगे उनकी यहाँ पर डेप्थ है और फेशियल एक्सप्रेशन बहुत शार्प है, तो हम उसको सॉफ्टन करने की कोशिश करेंगे। और कैसे करेंगे हम वो कोशिश? ये कंसीलर है जो अगर ये थोड़ा सा स्टिक कंसीलर होता है हैवी, अगर हम इसको प्राइमर्स के बाद लगाएंगे तो ये सेटल नहीं होगा, ठीक है? तो इसको हम प्राइमर से पहले लगा देंगे। ओके, सो जिन लोगों के डार्क सर्कल हैं या डेप्थ है, तो वो यूज कर सकते हैं। अब देखिए इनके बाकी फेस पे हमें बहुत ज्यादा फाउंडेशन की जरूरत नहीं है, और ये सिर्फ अगर हम देखें ना, तो सिर्फ ये अप्लाई होने से एकदम से उसका फेस जो है ना, वो उसकी चेंज हो गई है, उसका फील ही एक्सप्रेशन चेंज हो गया है, क्योंकि एक टायर्ड सी लुक आती है जब हल्के जरा नजर आ रहे हो। मतलब कुछ लोग वकार ये भी कहते हैं कि आप बहुत ज्यादा कवर ना करें, आप थोड़ा थोड़ा रहने दें, टू लुक नेचुरल, टू लुक आई मीन नॉर्मल। इट्स डिपेंड ऑन द मेकअप कि आप कौन सा मेकअप करें। अब देखिए ये वाटर बेस्ड है और बहुत लाइट है, ठीक है? तो हमने वाटर बेस्ड जो है वो अप्लाई की है, ठीक है? और इसको हमने ब्रश से ब्लेंड कर दिया, और आप देखिए अब हमें पूरे फेस पे इतनी बेस की जरूरत नहीं, ठीक है? तो जहां जरूरत नहीं है वहां लगाने की भी जरूरत नहीं, तो उसे पैचेस नहीं लगेंगे। आप देखिए आपको लग रहे हैं? हाँ बिल्कुल। अब हमें इनको बहुत ज्यादा कंट्रोल करने की हमें जरूरत नहीं, लेकिन आपने इस जगह पे कंट्रोल सामने किया है जी, ताकि इनका फेस हम लंबाई ना लगे ज्यादा, ठीक है? सिर्फ नेचुरल लगे, ठीक है? और नाक की भी आप एज पे नीचे कर रहे हैं, सिर्फ टिप पे, यहाँ पे सिर्फ टिप पे कर रहे हैं, ठीक है? और क्योंकि इनका जो फेशियल जो फीचर्स हैं वो बहुत ज्यादा जो है वो शार्प है, तो हम उसको और सॉफ्ट करेंगे। डन। सो हम सॉफ्ट करने के लिए टेक्निक क्या यूज करेंगे? इसके लिए हम शिमर लेंगे, पूरे एरिया इसको कवर करेंगे। अब हमें यहाँ लगाने की जरूरत नहीं, क्योंकि हम उसको ऑलरेडी हाइड कर रहे हैं, तो हमें यहाँ शिमर लगाने की जरूरत नहीं। अच्छा, तो जिन लोगों का यहाँ से थोड़ा सा ऊंचा होता है, तो हाँ, तो हमें जरूरत नहीं है उसको हाइलाइट, कोई मतलब कानून नहीं है कि करना है। ठीक है, अपने फीचर्स के अकॉर्डिंग। अच्छा, इनको जो आप ब्लश अप्लाई कर रहे हैं, ये फुल एप्पल सी, ठीक है? ताकि इनकी ये जगह जो फेस का अपर पोर्शन है वो थोड़ा सा एनहांस हो, है ना? आईब्रो हम बहुत ज्यादा शार्प नहीं करेंगे, इनकी ऑलरेडी जो है वो डार्क आईब्रोज हैं, ठीक है? तो हमें उसको भी शार्प। और बार दफा ऐसा होता है कि आईब्रो किसी की बहुत जैसे इनकी आईब्रोज हैं, अब इनकी आईब्रोज पे कुछ भी नहीं करूंगा, जरूरत नहीं कि अगर मेकअप कर रहे हैं तो नहीं, आईब्रो भी करना मस्ट, ऐसा नहीं है, ठीक है? अच्छा, अब आप देखिए ऑलरेडी अब इन्होंने जो है वो डार्क कलर पहना हुआ है, ठीक है? अब इसे इनका लाइटर कलर था, हम थोड़ी सी डार्क आंखों पे चले गए, अब इनका लाइटर है, हम कोशिश करेंगे कि इसको और सॉफ्टन से सॉफ्टर बनाएं, ठीक है? ठीक है, तो और उसके लिए हम लाइट कलर यूज करेंगे जी। तो इसका मतलब है कि हमने जब मेकअप करना है तो अपने ड्रेस के अकॉर्डिंगली करना है, ड्रेस के अकॉर्डिंग, और उसको अप्लाई जो है वो अपनी फेस शेप के अकॉर्डिंगली करना है, बिल्कुल। ओके, और कौन सा कलर इनकी आंख पे लगाने वाले हैं? अब इनकी आंख पे आईज को देखिए बेटा, अब देखिए इनकी आंख लेंसेज भी लगे हुए हैं, शार्प भी है आईज, हम इसको सॉफ्ट करेंगे और हम इसको ब्लेंडेड करेंगे, ठीक है ना? और हम इसको लेके जाएंगे ब्राउन्स की साइड, ठीक है? डन। मैं समझ रही थी शायद पिंक की टोन में जाए, लेकिन मुझे लगता है पिंक इज नॉट योर फेवरेट। इट्स स्क्रीन के लिए भी इतना अच्छा नहीं होता, लेकिन आम जिंदगी में पिंक अगर आप यूज करें तो पिंक के साथ कोई ना कोई चीज ऐड जरूर करें, कि खाली पिंक या तो बिल्कुल फ्रेश पिंक हुआ हुआ, लेकिन अगर हम हैवी मेकअप की तरफ जाते हैं तो पिंक इतना खास नहीं अच्छा। बिल्कुल सही, ठीक है? अब हम जो है वो हल्का सा ब्राउन, बर्गंडी ब्राउन कलर। अब देखिए इसमें हमारे साथ एक टेक्निक हमें लड़ानी है कि हमने हर चीज फैला फैला के करनी है, ठीक है? आइस के ऊपर हमने ये देखिए कि इसको हमने कोई चीज रोकनी नहीं है, शार्प नहीं करनी, ठीक है? और उसकी वजह ये कि उनके पहले ही फीचर्स से है, exactly तो शार्प है। और उसको अच्छी तरह से ब्लेंड करने के बाद अभी नीचे भी आके हमने हैवी दी, ठीक है?
बेसिकली मेकअप इज एन आई इल्यूजन. हम मेकअप का काम ही होता है कि हम इसको कलर ब्रशेस और टेक्निक की मदद से हम इस चीज को एनहांस करें. ये भी स्मोकी आईज होंगी? नो, ये सिर्फ कॉर्नर एजेस अप करें, एजेस करें, लेकिन हम एजेस को भी बहुत फैलाएंगे. ठीक है, और ये सारे शेड्स हैं आपने एक ही कलर पैलेट से यूज कर रहे हैं? नहीं नहीं, अलग अलग पैलेट से यूज कर रहे हैं. तो डिफरेंट पैलेट्स होने हमारे पास जरूरी है फिर, इसका मतलब है. एग्जैक्टली, लुक अप. लेकिन अगर आपके पास एक अच्छा पैलेट है तो यू डोंट नीड. ठीक है, बिल्कुल सही, गुड. सो इससे इनकी आंख जो एकदम से एनहांस भी हो गई है और ग्लैमरस. देखिए, हमने कोई चीज रोकी नहीं है. बिल्कुल सही. सो आंख जिन लोगों को बड़ी करनी है उनको जो यूज करनी है पेंसिल, वो ये है आंख के अंदर. अब अगर आपकी आंख जरा छोटी है और आप उसे एनहांस करना चाह रहे हैं तो दिस इज द परफेक्ट पेंसिल व्हिच कैन बी यूज्ड, और जो आप यूज करके अपनी आंख को एनहांस कर सकते हैं, जो वकार ने इस वक्त यूज की है. ठीक है, अब हम एक रस्टी पिंक कलर लेंगे और हम इस जगह पे इसको ऐड कर देंगे. डन. सो यहाँ पर हमने इसको ऐड कर दिया है. और ऐड करने के बाद तो अच्छे से हम ब्लेंड करेंगे. ठीक है, डन. इनर लेकिन हम इसको अब सॉलिड नहीं रहने देंगे. अच्छा, इसको भी हम ब्लेंड करेंगे. और वो किसी चीज के साथ करेंगे या खाली जो कलर्स हम यूज कर रहे थे हम उसके साथ इसको ब्लेंड कर देंगे. सो थिकर ब्रश, ब्यूटीफुल. ठीक है, हम इनकी लाइनें नहीं लगाएंगे. ओके, इससे क्या होता है कि लाइनें लगाने से इनकी आंख शार्पन और ब्रेक होगी. अगर हम लाइनर भी लगाएं और आंख बाहर भी खींचे दिख रहे हैं तो ये और तीखी हो जाएगी चीज. ठीक है, तो हमने इनको जरा सॉफ्टर लुक रखने के लिए लाइनर नहीं लगाया. नहीं, आंख का बिल्कुल जो इनर कॉर्नर है. यस, वो क्यों? ताकि कहीं रुके ना कोई चीज. ये कॉर्नर आपने किसी और की आंख पे नहीं ऐसे किया, और उसकी वजह आप देख रहे हैं, ये ग्लैम लग रही है. शाइनी और वैसी ग्लॉसी. ठीक है, अब इस पे हम सोने पे सुहागा डालेंगे जब हम थोड़ा सा ग्लिटर लगाएंगे. ग्रेट. ठीक है, क्लोज योर आईज. हमने कोई लाइनर नहीं लगाया है इसमें. डन. और अब लिपस्टिक में क्या होगा? लिपस्टिक भी हम बहुत सॉफ्टर देंगे लेकिन पिंक के शेड में देंगे. ठीक है, जैसा इनका दुपट्टा. अब ऐसे आँख के ऊपर दिल चाहता है कि आप डार्क लिपस्टिक भी लगाएं, शॉकिंग पिंक भी लगाएं, लेकिन अगर हम इनके फेस पे शॉकिंग पिंक लिपस्टिक लगाएंगे तो वो सारा फोकस जो है वो शॉकिंग पिंक पे चला जाएगा और बहुत हार्श हो जाएगी लुक. तो हम उनको बहुत बबल गम पिंक कलर देंगे. ठीक है, स्माइल बेटे. सो जो पिंक भी होगा और उसके साथ साथ पिंक इतना नहीं भी होगा, चिंगाड़ता हुआ नहीं भी होगा. चिंगाड़ता हुआ, हाँ, बस शार्प. बहुत तेज वाला पिंक नहीं है. और इनको इनके लिप्स को एनहांस करने की जरूरत है या उसी के शेप के अंदर? उसी शेप के अंदर. देखिए, इस बार 2018 में जो हमने फैशन जो ज्यादा चीज चल रही है वो या तो इस तरह की लिपस्टिक जो हैवी और नहीं सॉफ्ट, जरूरत नहीं है उस लिपस्टिक की, या बहुत डार्क पे चले जाए. ठीक है, अब इनका मेकअप रेडी. शी इज डन. सो शी इज डन. सनी जी कहना बेटे, हम अपने बालों को थोड़ा सा फ्रेश करेंगे. नीचे करो सर बेटे. बाल सिर्फ ऐसे हाथ करने से फ्रेश हो जाएंगे? देखिए, स्प्रे देना बेटे. अच्छा, ये भी किसी का नहीं हुआ था, पहली है जिसका हो रहा है. सो बालों को अच्छी तरह से कर्ल करने के बाद बालों को उल्टा करके खोल के आप हाथ से अच्छी तरह स्प्रे करके उसको चुड़ैल बना लें और फिर आप स्प्रे करके उन बालों को अंदर उन्हें बैक पीछे फेंक लें. अच्छा, तो इससे क्या वॉल्यूम? अच्छा, सो एक बहुत अच्छा सा वॉल्यूम और एक बहुत अच्छी सी जो है आपके बालों में वेव आ गई है. ये हुई बाल है, काफ़ी देर से कर लो लेकिन इस तरह का वॉल्यूम में नहीं था. ग्रेट. सो ये भी एक ट्रिक जो कि हमें पता चली. थैंक यू सो मच. आइए जनाब. थैंक यू. हमारी दोनों खूबसूरत सी खवातीन जो हैं वो अपनी मेकअप किट के साथ हो चुकी हैं तैयार. 17,000 में हमने एक किट खरीदी थी जिससे हमने मेकअप किया और बहुत कमाल किस्म के लुक है इनकी, जबरदस्त. अब निम्रा, तुम्हारी बारी आई. ओके, आओ. अब इसका ना मेकअप ऐसा करना है आपने
कि निम्रा को याद रहे सारी जिंदगी। अच्छा देखिए, हमने इन दोनों के बहुत लाइट लिपस्टिक लगाई थी, ठीक है, हम इनके साथ, क्योंकि इनका जो जोड़ा है वो बहुत अच्छा मरून कलर है, तो हम इसके साथ इनके कुछ मरून कलर की लिपस्टिक कुछ डिफरेंट एक्सपेरिमेंट करेंगे। और देखिए ये जा रही है, ये दोनों मेहंदी पे जा रही है, मैं बारात पे जा रही हूँ, ये वलीमे पे जा रही है, तो हमें वो भी एक लुक जो है ना थोड़ी सी हमें नजर आ जाए कि अच्छा जरा इवेंट के हिसाब से भी हमारी मेकअप स्टाइल है वो चेंज होता है। इसका बड़ा अच्छा ग्लिटरी लग रहा है। थैंक यू, आईज लुक ब्यूटीफुल, आपका न्यू मेकअप बहुत अच्छा लग रहा है, ये बराबर हो गया, इससे भी नॉर्मली भी अच्छा लगता है। अच्छा, लेकिन आप पे ये बहुत अच्छा लग रहा है, फ्रेश लग रहा है, और खास तौर पे जो इस तरह से आपने उनका ब्लश ऑन किया है देना मुझे, उससे उनकी स्किन की जो एक ग्लो है, देखिए इनकी स्किन पे ग्लो क्यों आया है, वो इस वजह से कि इनकी हमने उतनी मिकदार लगाई है स्किन पे फाउंडेशन की जितनी इनको जरूरत चाहिए थी। ठीक है, लैशेस भी लगने लगी हैं निम्रा को, ब्यूटीफुल। अच्छा, लैशेस लगाने की टिप, लैशेस जितनी मर्जी अच्छी लगे कुछ देर के बाद वो कभी आगे से उखड़ना शुरू हो जाती है, कभी पीछे से उखड़ना। मैं आपको उसकी टेक्निक बताता हूँ। अच्छा, अभी देखिए हमने किया, कोई फाउंडेशन नहीं लगाया, सिर्फ प्राइमर लगाया और पहले मैं इनके लैश लगा रहा हूँ। अच्छा, लेकिन इसकी जो लैशेस ना काटने की वजह है वो क्या है, क्योंकि लोग तो अमूमन काट के लगाते हैं। नहीं, वैसे काट सकते हैं, लेकिन मुझे इनकी आईज के हिसाब से लैश बिल्कुल ठीक है, साइज ठीक लग रहा है, साइज ठीक है। अगर आंख छोटी हो तो फिर लैश को काटना जरूरी है, अगर आपकी आंख के साइज बड़ा है ठीक है, और फ्रेश लग रही है उस पर अलग से नहीं लग रही। और उम्र आप देखिएगा, कभी जो लोग आधी काट के लैश लगाते हैं वो हमेशा साइड से खड़ी नजर आती है, तो उसका उसका क्या सलूशन है? उसकी वजह ये होती है कि जब आप ये आपके पास लैश है, इस लैश का एक शेप है कि वो छोटे से स्टार्ट हो रहा है और लेंथ की तरफ जा रहा है, अब जब आप इसको बीच से काट देंगे तो ये सब स्क्वायर रह जाएगा, ठीक है, तो जब आप स्क्वायर लैश लगाएंगे तो वो आंख कोने से स्क्वायर हो जाएगी। ओके, सही है। तो अगर हमने कटिंग करनी ही हो तो फिर कहाँ कैसे कटिंग करनी है? चौड़े साइड से कटिंग कीजिए, चौड़े साइड से कटिंग करें, ठीक है। और इसको हम आप थोड़ा सा राउंड करते हैं, इसको ड्राई करते हैं, और थोड़ा सा हाफ ड्राई करते हैं तो लैश जो है वो सही लगती है। अगर लैश देखिए जैसे मैंने यहाँ लगाई तो मैंने लैश आगे से उठाई हुई है, तो आँख के अंदर नहीं जा रही, जब आप घुसेर के लगाएंगे तो अंदर चली जाएगी, आगे वाले कॉर्नर से उससे आँख के अंदर नहीं दबाया आपने, डन, ठीक है। अब देखिए हमारी लैशेस जो है ऑलमोस्ट डन हो गई, ठीक है, आँख खोलो बेटे, बिल्कुल नहीं पता चल रहा कि सिर्फ लैशेस के लगने से, अब अगर और कुछ ना भी करे और वैसे भी जज करना, इतने नजदीक खड़े होके हम देख रहे हैं फिर भी जज नहीं हो रहा कि लैशेस से कैसे लग रहे हैं, ओरिजिनल है। हां, फाउंडेशन में पहले हम वही जो कंसीलर है, ठीक है, हल्का सा लगाएंगे। सो जिन लोगों को आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स का प्रॉब्लम है वो ये कंसीलर जो है वो जरूर ले लें, क्योंकि सिर्फ एक कंसीलर लगाने से भले ज़्यादा गहरे रंग के हैं, कुछ लोगों के ब्लूइश कलर हो जाता है वहाँ से, वो सब कलर्स कंसील हो जाएंगे, सब कलर कंसील, ठीक है। सो इसको थोड़ा फैला के लगाते हैं, आप बिल्कुल आप एक लाइन में नहीं लगाते हैं, थोड़ा सा ब्लेंड करते हैं और इसको बिठाते हैं अपनी जगह पे, क्योंकि ये थोड़ा सेटल हो जाए। अब बेस लगेगी नहीं क्या? नहीं, जैसे हमने इनके लिए मूज बेस ली थी तो हम वो भी कर सकते हैं, और ये भी बहुत लाइट सा वाटर बेस्ड है, वाटर बेस वो हमने अप्लाई किया, क्योंकि जो आपकी अपनी स्किन की शाइन है उसका मुकाबला तो कोई फाउंडेशन नहीं कर सकती, ठीक है, कोई भी फाउंडेशन नहीं कर सकती। तो हमने इसको ब्लेंड किया, उसके बाद बहुत लाइट सी बेस अप्लाई की और उसको हमने ब्लेंड कर दिया। ये वो बच्चियां गौर से देखें जो बहुत बेस लगाती हैं, हाँ, और जो बहुत देर लगाती हैं तैयार होने में, जरूरत से ज्यादा ना बेस लगने वाला काम तो बहुत अच्छा है। हाँ, नहीं, बहुत ना होने के बराबर है, ना होने के बराबर है, बिल्कुल। अच्छा, अब हम इसको एक अच्छा सा पाउडर जो है वो कर देंगे, जिसके साथ इनका एक बड़ा ग्लो। अब देखिए हमने आंखों के पास तो शिमर लगाने ही है, वो पाउडर फॉर्म में है, तो जब एक पाउडर फॉर्म की चीज है ऑलरेडी तो फिर हमें नीचे पाउडर लगाने की जरूरत नहीं, ठीक है, तो हमने आंखों के नीचे नहीं लगाया, नहीं। अच्छा जी, अब क्या होने वाला? अब हम आई से नीचे शिमर देंगे, इस तरफ लगाएंगे ऊपर की साइड, और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये कि अगर ज्यादा आप लगाएंगे तो वो और गड्ढा नुमाया होना शुरू हो जाएगा, ठीक है,
क्योंकि क्या लगा रहे हैं हाइलाइटर तो जिस चीज पे लगाएंगे वो चीज ज्यादा गुड सो ये जो डेप्थ बनी हुई है अगर हल्के हैं तो आपका कोई भी शेड उस डेप्थ में नहीं जाना आप देखिए मैंने नॉर्मली मैं नोज पे भी लगाता हूं लेकिन मैं नोज पे नहीं लगाया जहां जरूरत है वहां लगाएं जहां जरूरत नहीं है वहां लगाने की जरूरत ही नहीं है ठीक है अब हम इनकी कॉन्टोर नहीं करेंगे क्योंकि हमें ना इनको एक फ्रेश लुक देनी है ठीक है तो हम सिर्फ वो एरिया जो इनका कॉन्टोर होने वाला है लाइट से ब्रश करेंगे इसको बहुत सॉफ्ट ठीक है जिसमें ये प्यारी लगे ना कि मेकअप ज़्यादा लगे ठीक है अब इसमें हम थोड़ा सा ड्रामा ऐड करेंगे अब ड्रामा कैसे ऐड करेंगे कि हम थोड़ा सा डार्क कलर लेके इनके चीक्स बोन को इनहेंस करें ठीक है अच्छा जब हम शॉपिंग कर रहे थे हमारी सारी लड़कियां बड़ी रॉक स्टार बनी हुई थी ना सब जब शॉपिंग में सब ने कैजुअल जूते पहने हुए हैं कैजुअल ड्रेसेस पहने हुए हैं और हमने खूब घूम फिर के अपनी चीज़ें चली हैं अब हम शादी पे जा रहे हैं और अब हम तैयार हो रहे हैं अपनी उसी किट के साथ और वकार अब आप देखिए ये लोग प्यारी भी लग रही है और छोटी भी लग रही है जो इनकी एज है वही लग रही है एज से बड़ी नहीं लग रही उसके बाद हम हल्का सा पीच कलर लेंगे सिर्फ इनकी एजेस को हाईलाइट करने के लिए और हम मस्कारा लेके ये बहुत ग्लैमरस लगता है और आई लैशेस के लगने की वजह से ना उसकी आँख इतनी इनहेंस ऑलरेडी उसका सारा जो फोकस जा रहा है हमारा वो अपर लिड की तरफ जा रहा है जिससे उसकी आँख के नीचे जो थोड़ा सा डेप्थ थी या जो प्रॉब्लम था वो बिल्कुल कवर और हाईलाइट हो गया छुप गया मेरा फेवरेट कलर है अच्छा आप चाह रहे हैं कि मैं ये कलर भी पकड़ के लोगों को दिखाऊँ ना कि ये कलर है ये लिप्स छोटे पतले हैं निम्रा के तो क्या आप इन्हें एनहांस करेंगे ओके डार्क कलर की लिपस्टिक जब लगाएं और जिनके होंठ पतले हों तो क्या उन्हें अपने होंठों को एनहांस करके लगाना चाहिए एनहांस करके लगाएं डार्क कलर में तो मार्जिन बढ़ा है कि आपको आपकी लिप लाइन नज़र नहीं आएगी ठीक है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा आप भी एनहांस कर सकते हैं सो एक डार्क और बोल्ड लिप कलर जो है वो हम यूज़ कर रहे हैं और वकार का ये कहना है कि 2018 में डार्क एंड बोल्ड लिप कलर जो हैं वो बहुत इन रहने वाले हैं अगर आपने करना है तो या तो बिल्कुल न्यूड बिल्कुल न्यूड पे जाइए बिल्कुल बिल्कुल न्यूड पे या अच्छे बोल्ड जो कलर्स हैं लिप्स के उनके साथ एक्सपेरिमेंट करें उनके साथ प्ले करें सो निम्रा की लिपस्टिक जो है वो सबसे फ़र्क होगी जी सबसे डिफरेंट कलर की लिपस्टिक जो है वो निम्रा की होगी सबसे ज़्यादा बोल्ड सबसे ज़्यादा इनहेंस्ड ब्यूटीफुल आए सो हम यहाँ पे सारे सामने आ जाएंगे ताकि हमारी जो कैमरा है वो लुक देख सके थैंक यू वेरी मच वकार आज पूरा तकरीबन हमारा शो जो है उसमें हमने एक पोर्शन जाके रिकॉर्ड भी किया हम भाग दौड़ में रहे और इतना टाइम लगाया आपने उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया क्योंकि आपने हमें ये भी गाइड किया हमने मेकअप कैसे लेना है क्या लेना है कौन सा लेना है कितने का लेना है क्या चीज़ें ज़रूरी हैं मेकअप में और फिर उनको अप्लाई कैसे करना आज खर्चा भी आपका बहुत आज खर्चा भी बहुत हो गया सो आज मेरा मेकअप जो है 75,000 का मेकअप सो आपको मुफ्त में घर बैठे सारी ट्रिप्स हैं वो देखने को सुनने को मिली सो इनको फॉलो ज़रूर कीजिएगा अपना ख्याल रखिएगा थैंक यू वेरी मच वकार तीनों खूबसूरत खवातीन आपका बहुत शुक्रिया और हम आपसे इजाज़त लेंगे इस दुआ के साथ आपकी हर सब खुशगवार हो आप हमेशा हसीन लगे और आपकी हर खुशगवार सुबह का अंजाम बखैर अल्लाह हाफ़िज़